मैं भी ले लूंगा, मैं भी
Hello. Greetings, everyone. I, Ayushi Gupta, member of Together We Dream, club of Aristotle World School, Tawa. On behalf of organizing team Together We Dream, Aristotle World School and media partner, Radiance Media, welcome you all. And I'm extremely delighted to have got this opportunity to host you all on this occasion of World Water Day, which celebrates water and raises awareness of the 2.2 billion people living without access of safe water. It is about taking action to tackle the global water crisis. A core focus of the World Water Day is to support achievement of sustainable development goal 6, water and sanitation for all by 2030. The agenda of panel discussion is the proposed theme of World Water Day, groundwater, making the invisible visible. We are extremely honored and feel privileged to have our esteemed chief guest, Mr. N.K. Mathur, ex-member, designer, design and research, Central Water Commission, and Mr. Manish Jaiswal, IES, Deputy Director, Central Water Commission. Before we begin with the discussion, just giving a brief about Together We Dream Club. We are a community of students who believe in power of dream and collaborative learning, supporting the young mind to live up to their potential, thereby creating a better world for all of us. Now, I would like to request Dr. Updesh Verma, National Coordinator NEEP, to welcome the guest and give a brief about endeavor of NEEP. Thank you, Ayushi. Thank you very much for this introduction, and I am audible. Yes, sir, you are. Hello. Acha, okay. Thank you. Okay. Thank you. Thank you. So, welcome to you all to the today's webinar, which is organized jointly by Together We, NEEP, ISTM, Aristotle World School, and many. So we are pleased because today is 22nd of March, and all over the world we are celebrating this day as a World Water Day to conserve the water. So this is the day where everybody has to have the feeling like what is the importance of water, कि हमारे जीवन में पानी, जो स्वच्छ पानी है, पीने का पानी है, उसकी कितनी इंपॉर्टेंस है. क्योंकि अभी जैसे आपने छोटा सा एक वीडियो देखा हुआ, तो उसमें दिखाई दिया कि भाई हमारा जो मोस्टली जो वाटर है वो क्या है, ग्राउंड वाटर है, जो पीने लायक है. अदरवाइज सारा का सारा वाटर कैसा है, जो हमारा सलाइन वाटर है, जिसे हम पी नहीं सकते हैं. तो ये आज का जो इस साल का 2020 का 22 का जो थीम है वो ग्राउंड वाटर मेकिंग इनविजिबल विजिबल है, कि जो हमारा जो ग्राउंड वाटर है उसे उसकी इम्पोर्टेंस को हम कैसे शेयर कर सकते हैं. तो अभी मैं थोड़ा सा आपको नीप के बारे में बताता हूँ कि हमारी जो नीप फाउंडेशन है वो क्या क्या काम करती है. तो छोटा पीटी है, मैं आपको आपके साथ उसे शेयर करता हूँ, एंड होप this is visible to all. So NEEP is a social educational initiative of IIT alumni. It is founded in 2000. By the way, वैसे तो 2018 और उससे पहले से start कर दिया था, but registration 2019 में कराया था, जिसका main motto, जिसके office bearers हैं प्रोफेसर बीरपाल जी, एडवोकेट हरिदत्त वर्मा जी, राजन वाटे जी, प्रोफेसर अनिल मलिक, डॉक्टर विजय कुमार तिवारी एंड माई सेल्फ डॉक्टर उदेश शर्मा. पर हम लोग का जो एम है वो बिल्कुल क्लियर है कि हमें जो विलेजेस हैं, स्लम एरियाज, ट्राइबल एरियाज हैं, उसमें एजुकेशन को प्रोवाइड कराना है.
अगर एजुकेशन के बच्चे जो है विदाउट मनी है, जिनके पास कुछ फाइनेंशियल क्राइसिस है, अगर वो एजुकेशन तक नहीं पहुंच पाए पा रहे हैं, तो हमें हम एजुकेटरीज को उनके पास जाना है, ये हमारा विजन है। और मेक इंडिया एवरी इंडियन एजुकेटेड अवेयर अबाउट ड्यूटीज एंड राइट्स एंड मेक इंडियन एंड पीपल सेल्फ रिलायंट, ये हमारा मिशन है। जो हमने बहुत सारे अभी रिसेंटली जो कोविड आउटलुक हुआ था, तो उसमें एक अनप्रेसिडेंटेड एक मूवमेंट था कि जहाँ पे सभी लोग लॉक्ड हो गए थे और किसी को नहीं पता था कि कैसे हम एक सुरक्षित हो सकते हैं। तो हम लोगों ने एक आईटी दिल्ली के साथी के साथ मिलकर मास्क का बनाए और जो ट्रिपल लेयर फर्स्ट इंडियन मास्क थे, तो वो हमने डिस्ट्रीब्यूट करे। कुछ हमारे जो और साथी थे जो कि स्ट्रैंडेड हो गए थे, घर में कैद हो गए थे, जिनके खाने पीने की प्रॉब्लम हो गई थी, तो उनके लिए हमने फूड डिस्ट्रीब्यूशन का प्रोग्राम चलाया। कुछ जैसे अभी न्यू एजुकेशन पॉलिसी है, उसमें ये आ गया है कि भाई हम सारी की सारी चीजें जो है एक हाइब्रिड मोड में करेंगे। तो और उसमें क्या है, कोडिंग बच्चों के लिए अनिवार्य कर दी गई है, जिससे कि बच्चे आगे जो हमारा इंडिया है वो सेल्फ रिलायंट हो सके। तो उसके लिए हम लोगों ने ये ऑनलाइन कोडिंग क्लासेस जो है अपने स्टूडेंट्स के लिए ऑर्गेनाइज कराई। साथ ही साथ ऑनलाइन कोडिंग कुछ ऐसे ही हमने, जैसे दूर स्कूल्स में बच्चे हैं जिन्हें विज्ञान का इतना महत्व नहीं पता है, तो उसके लिए हमने क्या करा कि उनके टीचर्स को, उनके स्टूडेंट्स को हमने विज्ञान की बात प्राइमरी टीचर्स के साथ एक इनिशिएटिव शुरू करा, जो आईएसटीएम है, जिसके द्वारा एक प्लेटफॉर्म भी दिया गया है। ये प्लेटफॉर्म हमारा आईएसटीएम के द्वारा ही दिया गया है। तो हमने उनके साथ एक प्रोग्राम शुरू करा, जिसमें कि हम स्कूल अध्यापक और टीचर जो सुदूर आपके स्कूल्स में है, जहाँ पे इंटरनेट कनेक्टिविटी भी बड़ी मुश्किल से पहुँच पाती है, तो वहाँ पे हमने ये प्रोग्राम शुरू करा था। कुछ प्रोग्राम्स हैं जो हमारे जनरल प्रोग्राम्स हैं, जो हम लोग डेली बेसिस पे करते रहते हैं। और ये एक और चीज़ है कि भाई जैसे कोविड महामारी थी, उसमें हमें पता ही नहीं लग रहा था कि हमें क्या करना चाहिए। तो हम लोगों ने एक टीम है हमारी, जो हिंदू कॉलेज की एक टीम है, उसके साथ मिलकर एक मशीन बनाई, जिससे कि हम जो भी सरफेस पे अगर इन्फेक्टेड हो गया है, तो उसको हम क्या कर सकते हैं, डिसइन्फेक्ट कर सकते हैं, और ये विद इन सेकेंड्स में काम हो सकता है। तो ऐसे ऐसे काम हम लोग कोलैबोरेट करके कर रहे हैं। कुछ हमारे जो काम है, जैसे प्राइम मिनिस्टर मोदी ने मन की बात प्रोग्राम में भी हमारे को फीचर्ड करा, कि उन्होंने ये हमारे लिए गर्व की बात है कि हमारे काम वहां तक भी पहुंच गए कि हम जो लोग काम कर रहे हैं वो जो है मंत्री पीएम के मन की बात प्रोग्राम में भी आए। हम लोग जैसे बॉर्डर काम करते हैं, इवन पॉल्यूशन कंट्रोल पे भी काम करते हैं, डिफरेंट मिनिस्टर्स मुख्यमंत्री से भी हम लोग मिल चुके हैं, जिससे कि हम लोग उन्हें बताते हैं कि कैसे हम इन चीज को कंट्रोल कर सकते हैं। तो ये डिफरेंट डिफरेंट टाइप की प्रोग्राम्स है जब जो हम लोग ऑर्गेनाइज करते रहते हैं, और जो मीडिया कवरेज है वो भी हमारा आता रहता है, जिससे कि हम और लोगों तक इस चीज को पहुंचा पाए। हम लोग निःशुल्क शिक्षा अभियान के तहत एक विद्या एजुकेशन है, उसके साथ हमने कोलैबोरेट कराया, जिससे कि जो सुदूर कॉलेज के या स्कूल के स्टूडेंट हैं, वहां तक भी हम अपनी रीच को पहुंचा सकें, एक क्वालिटी एजुकेशन को पहुंचा सकें। हम जो बच्चे होते हैं उनके साथ हर प्रोग्राम बनाते हैं, जैसे होली है, दिवाली है, क्रिसमस है वो, जिससे कि बच्चों को लगे कि वहाँ वो भी स्ट्रीम लाइन में है। कुछ हम छोटे छोटे एक्सपेरिमेंट, जैसे घर में कुछ सामान बच जाता है, टूथब्रश है बेकार हो गया है या बबल है, उसे उसके पीछे क्या साइंस है, वो हम बच्चों को लर्निंग वाइल डूइंग के जो हम अपने वर्कशॉप कराते हैं उसमें हम बताते रहते हैं। ये हमारे कुछ ग्लिम्प्स है कि हम जहाँ पे बच्चों को रह के पढ़ाते हैं, तो ऐसी ऐसी कंडीशंस भी होती हैं कि वहाँ पे खड़े होना भी बड़ा मुश्किल होता है, बट हम लोग कोशिश करते हैं कि वहाँ के बच्चों को उस चीज़ से निकाल पाए, और एजुकेशन इज ओनली वे जिससे कि हम वो ये काम कर सकते हैं। तो ये बेसिकली हम लोग एजुकेशन प्रोवाइड करने का ही काम करते हैं। ये हमारे डिफरेंट डिफरेंट स्कूल्स के कैंप्स हैं जो हम लोग ऑर्गेनाइज करते हैं। इवन हम वुमेन एम्पावरमेंट पे भी काम करते हैं, बच्चों को स्टेशनरी है, ड्रेसेस है, उनका भोजन का व्यवस्था है, ये सब भी हम लोग अपने नीड के थ्रू करते हैं। डिफरेंट एजुकेशनल एप्स भी हम लोगों ने वहाँ से लॉन्च करे हैं, हेल्थ कैंप्स हैं हम लोग करते हैं, और मतलब इवन हमारे प्रोग्राम्स में चीफ मिनिस्टर्स, डिप्टी चीफ मिनिस्टर्स और आसपास 20 के आसपास कंट्रीज के लोग हमारे प्रोग्राम में शामिल होते हैं। तो बड़ा अच्छा लगता है कि हमारे जो छोटा सा एक इनिशिएटिव है, उसको सब लोग
एक्सेप्ट करते हैं। ये हमारी कुछ एजुकेशन क्लासेस हैं जो अभी कोविड लॉकडाउन से पहले फिजिकल रूप पे चलती थी, और ये कुछ एनजीओ हैं जिनके साथ हम मिलके काम करते हैं, और ये कुछ चीजें हैं कि भाई डू गुड टू अदर्स इट विल कम बैक इन एन अनएक्सपेक्टेड वे, और अराइज अवेक एंड स्टॉप अंटिल द गोल इज रीच्ड, कि हमें रुकना नहीं है, ठीक है। हमें इफ देयर इज नो वे देन वन हैज टू क्रिएट इट्स ओन वे, कि अपना हमें कोई भी हेल्प नहीं करेगा, ये सोच के चलो, हमें अपना अपना रास्ता खुद ही बनाना है। और जैसे कि हमारी सभ्यता कहती है कि भाई वासुदेव कुटुंबकम, सारा का सारा संसार हमारा एक एक परिवार की तरह है, तो उसी लिए हम लोग जो आज जो वर्ल्ड वाटर डे है वो भी इसीलिए कर रहे हैं कि भाई जो सारा हम मान के चलते हैं कि जो सारा का सारा संसार है वो हमारा क्या है, एक कुटुंब की तरह है। तो ये चीजें हम जो छोटा छोटा हम करते हैं, और कोशिश है कि भाई आप सभी लोग को ये कोशिश करनी चाहिए कि भाई छोटा सा प्रयास करें हम, ठीक है हम बड़ा प्रयास नहीं कर सकते, छोटा सा प्रयास करें, और छोटे से प्रयास ही अंत काल में सफल होते हैं। तो इसी के साथ मैं इस वेबिनार में आए हुए सभी गेस्ट का अभिवादन करता हूँ, और नाउ ओवर टू कृष्णा सर। आयुष ओपन द माइक ऑफ मॉडरेटर। ओके आयुष जी, यस प्लीज। ये आयुष हमारी स्टूडेंट है, और बच्चे भी अपने अंदर कॉन्फिडेंस पैदा कर पाए इसीलिए हम लोग ने बच्चों को ही मॉडरेटर बना रखा है। तो आयुष जी वेलकम, प्लीज गो अहेड। सर आयुष का माइक ऑन करना है। सॉरी आई थिंक या इट्स ओके। या आयुष जी गो अहेड। आयुषी माइक ऑन करिए, आयुषी माइक ऑन करिए। Now I would like to invite Mr. Ved Patiwari, principal of Aristotle Bird School, for his words of wisdom, and further declare the session open for discussion. Hello, am I audible to you all? Yeah. Yes. Yes. So first of all, I would thanks to Upesh sir, NEEP Foundation, and I would like to thank Mr. N.K. Mathur, Manish Jaiswal, and Ajay Singh that they are present here to benefit my students here, our students here, and a huge thanks to Mr. Krishna that he is continuously organizing so many valuable programs to benefit the students here. Today we are celebrating as a World Water Day. And it is celebrated in all of the globe. इसके पहले मैं एक कविता जो है हमारे बच्चों की बुक में है, और वो मुझे काफ़ी इंस्पायरिंग भी है पोएम, और उस कविता के साथ में ही मैं उस आपको जो है इस मीट ओपन के लिए रिक्वेस्ट करूँगा। जल पृथ्वी पर है सबसे अनमोल रतन, इसके बगैर कुछ नहीं कर सकते यतन, सब कुछ करता सब कुछ भरता, धरती पर जीवन इसी में चलता, अब हम इसका कर रहे दुरुपयोग, जिसके कारण जग रहे हैं कई नए रोग, धरती के नीचे से खींच रहे हैं अंधाधुंध पानी, जिससे धरती नीचे हो रही बेजानी, पानी का सदा करो सदुपयोग, आए ना कोई सूखा ना कोई रोग, रोको यह जल रोहन अभियान, वरना बिना मौत के गवाओगे अपनी जान, सब मिलकर करें ऐसा प्रयास, जिससे जल दोहन संकट की समझ में आए सबकी बात, व्यर्थ ना फेंकें जल की एक भी बूंद, सुधरे गलती व अपनी भूल, हम ना सुधरे या ना सुधरे, तो प्यासे ही गवाएंगे अपनी जान, सोच समझकर करे प्रयास मिल सारे, जो न समझे उसको करो बारे न्यारे, करें प्रतिज्ञा व्यर्थ ना फेंकेंगे जल की एक बूंद, तभी होगी संकट सबके मिलने से दूर। ये कविता हमारे स्कूल के बच्चों की बुक में है, जो मुझे काफी इंस्पायरिंग लगी, और मुझे लगा कि मीट की ओपन से पहले आपको इस कविता से शुरू कराएं।
further, I would request to all to start the meet. Upesh sir and Mr. Krishna, Ayush, you can continue the meet. Thank you. Am I not audible? Yes. Ayushi, your mic is off. You can. Ayushi, you can continue the meet. Thank you, sir, for your valuable insights. Without much delay, I would like to invite Mr. N.K. Mathur, ex-member, Design and Research, Central Water Commission. Thank you, Ayushi. Thank you very much for inviting me to address this august house. I am very much privileged. I feel very much privileged to do so. It is a World Water Day today, and its theme is this presentation is visible to everybody. Yes. Yeah, sir, it is coming. Yeah. It's coming. So, yeah. F4. So the theme of this is groundwater making the invisible visible. I don't know why people water invisible, because water is a continuum starting from sea to the land. First of all, I want to say that Earth is a unique planet which has been placed in such a place where water and air are there and life originated here. We cannot live without water, everybody knows, and water has got different uses. The most important one is for drinking, then there are growing for crops, that is food, then large water bodies supply fish, an important food for billions of people. Then water is important input in many industrial processes. Water carries away city waste. We are wasting water in transporting our excreta and all those things also. Then also water serves as a medium of transportation in rivers and canals. And water is used for sports, recreational and many other uses. So definitely, because water is the origin of life, and human is one of the form of the life which evolved after millions of years. So water is a human interaction, I would say. Water-human interaction has been since the start of the race, human race. So from time immemorial, mankind has chosen the घाटी सभ्यताओं के किनारे ही हमारा विकास हुआ, वहीं से हमने हमें सिविलाइजेशंस बनाई, और वहीं सिविलाइजेशन नष्ट भी हुई बिकॉज ऑफ द रिवर्स ओनली. व्हेन रिवर वाज होस्टाइल, तो हमारी वो सभ्यताएं नष्ट भी हुई. वाटर की इतनी इम्पोर्टेंस है कि हमारे यहाँ पर कई लोग उसकी पूजा करते हैं, खासतौर से राजस्थान में. जब कभी भी क्योंकि वहाँ की नदियाँ फ्लैशी होती है, तो जब भी वहां पर नदी आती है तो लोग दौड़कर जाते हैं उसकी पूजा करने के लिए. और जहां पे नदी पेरिनियल है वहां पर चूंकि उन लोगों को उसकी इम्पोर्टेंस पता है, इसलिए हम देखते हैं कि हरिद्वार में या गंगा में या उस सब जगह पे आरतियां होती है. वाटर की जो, चूंकि वाटर सोर्स ऑफ लाइफ है और लाइफ कॉम्पिटिटिव है,
इस कारण से वाटर कैन कॉज एक्यूट टेंशन इन दी सोसाइटीज। बहुत सारे लोग आपको कहेंगे कि वर्ल्ड वार थर्ड जो है वो वाटर के ऊपर लड़ा जाएगा। सो वाटर इज ए वेरी एक्यूट, कैन कॉज एक्यूट टेंशन। वाटर इज क्रूशियल इनपुट फॉर एनेबलिंग इकोनॉमिक ग्रोथ, इसलिए जो इकोनॉमिक ग्रोथ हैं उसके लिए भी वाटर की लड़ाई ही होती है। वाटर इज फूड, वाटर इज हेल्थ, वाटर इज एवरीथिंग। तो अल्टीमेटली ह्यूमन वाटर इंट्रैक्शन जो है उसमें हमने वाटर को एज रिसोर्स लेते हैं। इन दैट केस ह्यूमन रेस बिकम्स यूजर ऑफ वाटर। हाउ डज इट यूज वाटर? अगर आज हम 100-125 साल पहले देखें तो इट इज ए वेरी सिंपल वे ऑफ यूजिंग। डोमेस्टिक सप्लाई के लिए एक कुआं खोद देंगे, उस कुएं में से पानी निकाल लेंगे, आप खुद पी लेंगे, दूसरों को भी पिलाएंगे। अगर मेरे पास ज्यादा पैसा है तो मैं कुआं अपने घर में खोद दूंगा, अगर मेरे पास कम पैसा है तो कम्युनिटी का एक वेल बनवा देंगे, उसमें से लोग पानी निकाल लेंगे। कुछ लोग पानी को भर के मशक में या गाड़ियों में या टैंकर्स में भरकर अपने घर ले जाएंगे किसी और कुएं से वगैरह से। इट वॉज ए सिंपल वे। इवन फार्मिंग के लिए भी खेत में कुआं होता था, एक रेहट होता था, रेहट से वो बैल से खींचते थे, पानी उसमें से निकलता था और खेत में जो है उससे पानी लग जाता था। ये सब मेथड्स बहुत अच्छे हैं, बहुत वैज्ञानिक मेथड्स थे, जरूरत के हिसाब से डेवलप हुए थे और उस जमाने की जो लाइफ थी, उस जमाने के जितने लोग थे, उस जमाने के जितने लोग उनकी रिक्वायरमेंट थी उसके हिसाब से वे शायद सफिशिएंट थे। बढ़ती हुई आबादी के साथ और सबसे बड़ी बात क्वालिटी ऑफ वाटर के कारण, जब हम ये देखते हैं कि कुएं का पानी है, अगर हम कुएं से गहरा पानी खींचेंगे तो उसमें बहुत सारे डिजॉल्व सॉलिड्स होंगे, वो हार्ड वाटर होगा। अगर हम सरफेस वाटर लेंगे तो सरफेस वाटर में ह्यूमन इंट्रैक्शन भी है, एनिमल इंट्रैक्शन भी है और इन दोनों के कारण वहाँ पर बहुत सारे इन्फेक्शंस होंगे। इन्फेक्शंस होंगे तो कोलेरा और जैसी हैजा जैसी बीमारियाँ होंगी और ऐसी बीमारियाँ जो है वो हमारे यहाँ पर पेंडेमिक के फॉर्म में कितनी ही बार धूम मचा चुकी है। धीरे धीरे हमें इसको बदलना पड़ा। बदलने के लिए सबसे इम्पोर्टेंट कारण क्या है? सबसे पहले तो जो पानी की सप्लाई है उसका मूल सोर्स हमारे यहाँ पर मानसून है। मानसून में पानी आएगा, उस पानी को आपको पकड़ के रखना है। नॉन मानसून में तो पानी आएगा ही नहीं, और अगर मानसून में कम पानी आया तो आपको उसको स्टोर करके रखना है। कहीं पानी ज़्यादा आएगा, कहीं पानी कम आएगा। राजस्थान में मुश्किल से 500 mm एक साल में गिरता है और मेघालय में 13,000 mm एक बार में गिरता है, एक साल में गिरता है। तो इतना इसका वेरिएशन है। इस वेरिएशन को हमें ध्यान में रखकर वाटर के इश्यूज फॉर्म करने होते हैं। उसके बाद में जब हम देखते हैं कि पॉपुलेशन इंक्रीज हो गई है, पहले हम 10 करोड़ 20 करोड़ 25 करोड़ लोग थे, आज हम 130 करोड़ लोग हैं। इन 130 करोड़ लोगों की फूड रिक्वायरमेंट है, फिर इनके इकोनॉमिक डेवलपमेंट हुआ है, इकोनॉमिक डेवलपमेंट होने के कारण इनकी फूड रिक्वायरमेंट भी बढ़ गई है, देन दूसरी रिक्वायरमेंट्स भी जनरेट हो गई है। फिर हमें जो है कैलेमिटीज से भी लड़ना है। हम में से कोई नहीं चाहता कि कोलेरा दोबारा फैले, हम में से कोई नहीं चाहता कि, हमने देखा है कि अभी अभी हमने एक पेंडेमिक का सामना किया है। ऐसी पेंडेमिक्स पहले होती आई हैं तो उन पेंडेमिक्स का हमें सामना न करना पड़े इसके लिए हम लगे रहते हैं। देन भारत जैसे देश में एग्रीकल्चर जो है वो एक मास एम्प्लॉयर भी है। यूरोप का कोई भी देश अपने यहाँ पर फूड नहीं उगाना चाहता, वो फूड अफ्रीका में उगा लेगा, भारत में उगा लेगा, ऑस्ट्रेलिया में उगा लेगा, जहाँ जिसके पास लैंड है वहाँ पे उगा लेगा और उसको इम्पोर्ट कर लेगा, उसके चल जाएगा। क्योंकि एक तो उसकी रिक्वायरमेंट कम है, दूसरा उसके जो लोग हैं वो और कुछ धंधों में लगे हुए हैं, और कुछ उद्योग धंधों में लगे हुए हैं। हमारे यहाँ पर एग्रीकल्चर जो है वो मास एम्प्लॉयर है और एग्रीकल्चर के साथ टिंकल होते ही, एग्रीकल्चर के फेल होते ही हमारे यहाँ की तो कानून और व्यवस्था ही बिगड़ जाती है। अभी हमने थोड़े दिन पहले ही एग्रीकल्चरलिस्ट लोगों का गुस्सा देखा है।
देन डेवलपमेंट अलोंग विद द बेसिक ह्यूमन नीड्स को हमको बैलेंस करना होता है, और इसके बैलेंस से ही वाटर की कहानी डेवलप होती है। तो आज हमने उसमें से काफी सारे बदलाव किए हैं। बदलाव कहाँ से शुरू हुए, ये फोटो जो है किसी ऐसे स्ट्रक्चर की है जो लगभग 3000 साल पहले बना था। 3000 साल पहले भी वाटर को यूटिलाइज करने के लिए स्ट्रक्चर्स बनते थे। हाँ, आप थे चेंज नहीं हो रहा है। हेलो, क्या ये अभी नहीं दिखाई दे रहा है आपको? सर पीपीटी जो ड्रेनेज सिस्टम ना, पीपीटी दिखाई दे रहा बट चेंज नहीं हो रहा। कहाँ अटका हुआ है सर? जो आप फिगर बोल रहे हैं इसको दोबारा शेयर करूं? ये सर इशू? हाँ जी, हाँ जी, हाँ जी, श्योर श्योर, दोबारा शेयर। अब आया, अभी आ रहा है? हाँ, अभी चेंजेस पे पहुंचा है। अच्छा, ये स्लो चल रहा है इसका, इसको मैं दोबारा शेयर करता हूँ सर। हाँ जी, इंटरनेट जी जी जी, दोबारा शेयर। अब ठीक है सर, अब दिखाई दे रहा है, अब चेंज हो रहा है, अभी दिखाई दे रहा है। जी जी श्योर श्योर। सो ये जो सिस्टम है ये मोहनजोदड़ो का सिस्टम है, और मोहनजोदड़ो के सिस्टम से हमें वाटर कंजर्वेशन और वाटर की ये स्ट्रक्चर्स सबसे पहले बनाया गया था वो हमें सिंधु घाटी की सभ्यता में मिले हैं। देन लेबेक्स में कुछ प्रॉब्लम्स रहती हैं जी। सर आ गया? आ गया जी जी। इसके बाद हम थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं तो सेकेंड सेंचुरी का एक स्ट्रक्चर हमको मिलता है जो आज भी एग्जिस्ट करता है और आज भी वो बढ़िया से काम करता है, जिसका हम ग्रैंड एनीकट कहते हैं, और ये इसका नाम कलनई डैम है। ये सेकेंड सेंचुरी के चोला किंग ने बनवाया था, चोल राजा ने बनवाया था। उसके बाद में अगर हम आते हैं तो 17th century में आभानेरी चांद बावड़ी जो है वो एक मार्वेलस इंजीनियरिंग कंस्ट्रक्शन का नमूना है, जिसमें कि वाटर कंजर्वेशन और वाटर यूटिलाइजेशन के लिए और उसके साथ में बहुत बढ़िया आर्किटेक्चर उसका जो है
वो आज भी हमारे लिए प्रेरणा का स्रोत है। और वहां से बढ़ते बढ़ते हम डैम्स एंड बैराजेस पे आए हैं जो कि 20th सेंचुरी की स्ट्रक्चर्स हैं। और ये सब चीजें हमने क्यों की, ये चेंजेस हमें लाए हैं अबाउट 680 लाख हेक्टेयर ऑफ इरिगेशन। इन मेनी प्लेसेस इरिगेशन इज बैक्ड बाय रिजर्वायर। ए सेकेंड इरिगेटेड क्रॉप हैज बिकम कॉमन। पहले इसके बिना ये जो है एक क्रॉप बड़ी मुश्किल से मिलती थी। एश्योर टाइमली इरिगेशन से लैंड की प्रोडक्टिविटी बढ़ी है। 135 करोड़ लोगों की पॉपुलेशन के लिए हमें खाने के लिए एग्रीकल्चर मिला है। ह्यूज स्टॉक ऑफ फूड ग्रेन्स बन गया है जिसको कि हम इवन एक्सपोर्ट भी कर रहे हैं। इसके अलावा पाइप्ड वाटर सप्लाई आज ऑलमोस्ट 100% अर्बन एरिया में पहुंच गई है। और पाइप डिवीजन तो इसके लिए अभियान भी चला रही है। इसके अलावा हमको सप्लाई से वो काफी अच्छी क्वालिटी की हो गई है। क्लोरीनेशन के कारण वाटर बोर्न डिजीज जो है वो जो है कंट्रोल में हो गए हैं। और लगभग 48% एरिया जो वल्नरेबल टू दी फ्लड्स था उसको कुछ थोड़ी सी तरह का फ्लड प्रोटेक्शन मिल रहा है। तो उसके कारण ये डेवलपमेंट धीरे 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 करके हुआ है। अब मैं चूंकि आज की जो थीम है ग्राउंड वाटर, तो ये ग्राउंड वाटर थीम क्यों है और वास्तव में ग्राउंड वाटर का हाइड्रोलॉजिकल साइकिल में क्या उसका स्थान है, ये बताने के लिए मैं एक बार दोबारा हाइड्रोलॉजिकल साइकिल पे आना चाहूंगा। जो लोग टेक्निकल हैं और इंजीनियर्स हैं उनको तो इसके बारे में पता है, लेकिन आज मुझे मालूम है कि यहाँ पर कई सारे टीचर्स और स्टूडेंट्स जो कि इसमें इसमें पार्टिसिपेट कर रहे हैं उनको इस वार्ता से फायदा होगा। हाइड्रोलॉजिकल साइकिल जो है वो वैसे तो सभी किताबों में कॉपी में वगैरह में पढ़ाया जाता है, लेकिन सबसे बड़ी बात ये कई तरह की जो हमारी दुनिया की साइकिल्स हैं, हाइड्रोलॉजिकल साइकिल, कार्बन साइकिल, नाइट्रोजन साइकिल वगैरह, उसी का एक पार्ट है। और सभी साइकिल्स की तरह ही सोलर एनर्जी जो है वो इसका प्राइम मूवर है। सोलर एनर्जी जो है वो इस पानी को समुद्रों से इवोपरेट करती है। मीटरोलॉजिकल सिस्टम उस समुद्र के पानी को लैंड मास पर लाती है और उसके बाद में प्रेसिपिटेशन होता है। ये प्रेसिपिटेशन रेन की फॉर्म में हो सकता है, स्नो की फॉर्म में हो सकता है, हेल स्टॉर्म हो सकता है, और इसमें से बहुत सारा जो रेनफॉल है वो समुद्र के ऊपर ही हो जाता है, लेकिन फिर भी जो बचा खुचा पानी से लैंड मास के ऊपर आता है वही हमारे हाइड्रोलॉजिकल साइकिल का पार्ट बन जाता है। और ये रेन वाटर जैसे ही हमारी लैंड को टच करता है तो लैंड को टच करते ही ये रन ऑफ कहलाता है। ये रन ऑफ हमारी लैंड के स्लोप के सहारे से वापिस समुद्र की ओर प्रस्थान करता है। हमारे यहाँ दर्शन में भी कहा जाता है कि परमात्मा एक है, उस परमात्मा में से डिफरेंट आत्माएं निकलती है, वो संसार में आती है और अपना अपना रोल निभाते हुए वापिस परमात्मा की ओर जाती है। करीब करीब उसी तरीके से ये पानी जो है पानी रेन के फॉर्म में लैंड पर आता है और लैंड पर आने के बाद में वापिस समुद्र की तरफ बढ़ता है। इसी बढ़ते हुए पानी में कोई बूंद किधर से जाती है, कोई बूंद किधर से जाती है, किसी बूंद का कोई काम होता है, किसी बूंद का कोई काम होता है। तो ये रन ऑफ है। अगर स्नो गिरा है तो स्नो भी मेल्ट होगा अल्टीमेटली, और स्नो मेल्ट होकर भी वापस समुद्र की ओर बढ़ेगा। तो जो पानी सरफेस के ऊपर से चला उसको हम सरफेस रन ऑफ कहते हैं, लेकिन कुछ वाटर जो है वो परकोलेट हो जाता है और अंडरग्राउंड में चला जाता है, और यहीं से हम उसको इनविजिबल कहना शुरू कर देते हैं। यहीं से ही हम उसको कहना कर शुरू कर देते हैं कि भाई ये तो ग्राउंड वाटर हो गया। ऐसा ग्राउंड वाटर नाम का कोई अलग एलिमेंट नहीं होता है। अगर आपके गिलास में पानी है तो आपको नहीं पता कि वो पानी ग्राउंड से आया है या सरफेस से आया है। तो ग्राउंड वाटर और सरफेस वाटर जो है वो डेजिग्नेशन भारत सरकार की फाइलों में है। नेचर में ग्राउंड वाटर और सरफेस वाटर नाम की
कोई भी अलग अलग इबादत नहीं है। तो ये वाटर जब सब सरफेस में जाता है तो सब सरफेस में जाकर भी ये कोई वहां पे जाके किसी प्याली में नहीं पड़ा रह सकता, वहां पर से भी ये फ्लो होता है, लेकिन सब सरफेस फ्लो की वेलोसिटी बहुत कम होती है। जहां हम इनकी सरफेस वाटर की वेलोसिटी मीटर पर सेकंड में नापते हैं, वहां पे हम सरफेस सब सरफेस वाटर की वेलोसिटी सेंटीमीटर पर सेकंड में या मिलीमीटर पर सेकंड में भी नापते हैं। और तो जो थोड़ा बहुत पानी बायोमास के काम आ जाता है, यानी हमारे पीने के काम आता है या खेतों में फसलों में जंगलों में रहता है, उसके अलावा का सारा पानी जो है वो वापस समुद्र की ओर जाता है। तो ये जो समुद्र की ओर जाता है हुआ पानी है, ये जो जर्नी है, ये जर्नी लैंड फेज ऑफ हाइड्रोलॉजिकल साइकिल कहलाती है। इससे पहले जो जर्नी थी उसको हम जो है एटमॉस्फेरिक फेज ऑफ हाइड्रोलॉजिकल साइकिल कहते हैं। तो इसका ये एक टेक्स्ट बुक, हर टेक्स्ट बुक में सभी लोगों ने इस डायग्राम को देखा होगा, और ये डायग्राम जो है इसकी इम्पोर्टेंस पर अब मैं आता हूँ। तो जो हाइड्रोमीटरोलॉजी है उसमें हम जहाँ तक मीटरोलॉजी पर आते हैं, तो मीटरोलॉजी में तो पानी भाप बन के उड़के समुद्र से लैंडमास पे आया, लैंडमास पे आके बरस गया। हमारे पास इसमें करने धरने को कुछ नहीं है, हम इसको कुछ नहीं कर सकते। पानी अगर राजस्थान में आया तो आया, नहीं आया तो नहीं आया, सारा पानी आसाम की तरफ गया तो गया, मैं उसका कुछ नहीं कर सकता, मैं उसमें इंटरवीन नहीं कर सकता। मैं सिर्फ भगवान से प्रार्थना कर सकता हूँ कि भैया मेरे यहाँ पर भी पानी बरसा दो, मेरे यहाँ के खेत भी सूख रहे हैं, इसके अलावा मैं इसमें कुछ नहीं कर सकता। लेकिन मैं साइंस लगा सकता हूँ, मैं टेम्परेचर्स, प्रेशर्स, एटमॉस्फेरिक मूवमेंट्स ये सब नोट कर सकता हूँ। नोट करके मैं आपको कुछ प्रेडिक्शन देने की कोशिश कर सकता हूँ कि भाई इस बार इतना पानी यहाँ पे बरसेगा, नॉर्मल से ज्यादा बरसेगा या नॉर्मल से कम बरसेगा, वेट डेज ज्यादा होंगे या कम होंगे, इस समय पानी का मूवमेंट किधर हो रहा है, कोई साइक्लोन तो नहीं आ रहा है, कोई डिप्रेशन तो नहीं बना है, ये सब हम बता सकते हैं। सो मीटरोलॉजिकल मीटरोलॉजी इज मोर ए साइंस, इट इज अंडरस्टैंडिंग द फिनोमेना ऑफ मूवमेंट ऑफ वाटर एंड एयर, एंड देर इज वेरी स्मॉल थिंग विच वी कैन डू अबाउट इट। तो कुछ लोग ऐसा कह सकते हैं, बार बार कहीं अखबारों में पढ़ने को आता है कि आर्टिफिशियल रेन करवाने की कोशिश की जा रही है, आर्टिफिशियल रेन के लिए कुछ क्लाउड सीडिंग किया है। अगर ऐसा कोई क्लाउड सीडिंग होता भी है तो उसकी कोई सर्टेनिटी नहीं है, फिर अटेम्प्ट किया भी जाता है तो उसकी सक्सेस रेट कोई बहुत हाई नहीं है, और जो किया जाता है वो अगर मान लीजिए मैं एक पर्टिकुलर एरिया में क्लाउड सीडिंग कर देता हूँ तो आसपास के क्लाउड्स को वहाँ से ले आता हूँ और यहाँ पे सीडिंग हो जाती है, अगर आसपास के क्लाउड्स को मैं ले आता हूँ तो माई गेन इज समबडी एल्स लॉस। लेकिन हाइड्रोलॉजी जो है वो इंजीनियरिंग है, क्योंकि जब पानी सरफेस पर और ग्राउंड सब सरफेस के नीचे जा रहा है तो हमें उसके पास उसको स्टोर करने का मौका है और डाइवर्ट करने का मौका है। क्यों चाहिए हमको स्टोर करने का मौका और डाइवर्ट करने का मौका? दो मुख्य कारण हैं। एक कारण तो ये है कि हम पानी जो है उसका स्पेशियल और टेम्परल वेरिएबिलिटी बहुत ज्यादा है। हमारा 90% पानी जो है वो मानसून में बरसता है, 10% मुश्किल से पानी जो है वो नॉन मानसून में बरसता है, और जैसा कि मैंने बताया मेघालय में 13 मीटर बरसात होती है और राजस्थान में 300 mm बरसात होती है, 30 सेंटीमीटर बरसात होती है। तो इसके लिए हमको इसको डाइवर्ट करने की और स्टोर करने की आवश्यकता पड़ती है। यहाँ हम एक प्रॉब्लम का सलूशन दे रहे हैं। क्या प्रॉब्लम का सलूशन दे रहे हैं? इंडस वैली सिविलाइजेशन में कुछ हजार कुछ 10,000 लोग रहे होंगे जो नदी की घाटी के किनारे किनारे बस गए थे। आज 130 करोड़ लोग गंगा, ब्रह्मपुत्रा, मेघना जितने भी रिवर्स हैं उनके किनारे अगर बस जाएं तो शायद आपको खड़े होने की या सांस लेने की भी जगह नहीं मिली। तो हम बिल्कुल नहीं चाहते कि हमारी सिविलाइजेशन जो है वो नदी के किनारे डेवलप हो। हमारी भारत की सभ्यता या अमेरिका की सभ्यता या कहीं की भी सभ्यता जो आज एग्जिस्ट करती है,
इसको हम गंगा वैली सिविलाइजेशन या ब्रह्मपुत्र वैली सिविलाइजेशन नहीं कह सकते। हम गंगा बेसिन में स्प्रेडेड हैं, हम ब्रह्मपुत्र बेसिन में स्प्रेडेड हैं, और वो स्प्रेडेड हैं इसीलिए हम सर्वाइव कर पा रहे हैं। जब स्प्रेडेड हैं तो हमें वाटर को स्टोर करने की और उसको पानी तक, आदमी तक पहुंचाने की आवश्यकता है, और वही आवश्यकता जो है वो इंजीनियरिंग इंटरवेंशन है, इंजीनियरिंग सॉल्यूशन है, और ये विकल्प है उस चीज का कि मनुष्य नदी के सोर्स तक पहुंच जाए, मनुष्य नदी के सोर्स तक पहुंच जाए, मारकाट करे, पानी के लिए लड़ाई झगड़ा करे, उसका जो है ये एक तरीके का विकल्प है। जितनी भी हमारे यहाँ पर ट्रेडिशनल नॉलेज हमने दिखाई, चाहे वो मोहनजोदड़ो का वेल दिखाया, चाहे वो कलनाई का बैराज दिखाया, चाहे वो चांद बावड़ी दिखाई, और चाहे हमने आज के आधुनिक प्रोजेक्ट्स दिखाए, ये सब ट्रेडिशनल विजडम साइंस और इंजीनियरिंग के डेवलपमेंट के सोपान है। ऐसा कुछ नहीं है कि साहब आजकल ये बन रहे हैं, पुराने जमाने में तो वैसा होता था, पुराने जमाने में भी वही होता था जो आज होता है। पुराने जमाने में भी हाइड्रोलॉजिकल साइकिल के जो सरफेस कंपोनेंट है उसमें हमें कुछ ना कुछ इंटरवेंशन करना पड़ता था जिससे कि हम पानी को यूज कर सकें और जिससे कि हमारी सभ्यता आगे बढ़ सके। इसमें से जो लैंड फेज में से बहुत सारा पानी जो है वो फॉरेस्ट एरिया में बरसता है, वो बहुत अच्छी बात है, वो फॉरेस्ट को भी ग्रो करता है और उसमें हमें कुछ करने की जरूरत नहीं है। लेकिन यहाँ पे ये समझना जरूरी है कि जब पानी बरसता है तो हम पेड़ के नीचे खड़े हो सकते हैं। इसका मतलब ये है कि उस पेड़ ने पानी को कुछ एक टेम्परेरी स्टोरेज दिया है, अदरवाइज अगर वो स्टोरेज नहीं देता तो हम उसके नीचे खड़े होके सूख नहीं सकते थे। तो वेजिटेशन जो है वो एक तरह का छोटा मोटा टेम्परेरी स्टोरेज देता है। अगर पानी उससे भी ज्यादा बरसेगा तो डेफिनेटली वो पेड़ आपके उसको नहीं रोक पाएगा और पेड़ से भी बरसात टपकने लगी जाएगी। इसी तरीके से रॉक्स पे, अगर आपने रॉक पे पानी को खड़ा कर दिया या मिट्टी पे पानी को खड़ा कर दिया तो उसमें से कुछ परकोलेशन होगा, लेकिन अगर उसके ऊपर से 3 मीटर पर सेकेंड या 2 मीटर पर सेकेंड या इवन 1 मीटर पर सेकेंड की वेलोसिटी से पानी उसके ऊपर से जा रहा है तो कोई परकोलेशन नहीं हो सकता। तो उसकी हमें वेलोसिटी भी कम करनी पड़ेगी और थोड़ा स्टोरेज भी बढ़ाना पड़ेगा जिससे कि हम रेन वाटर हार्वेस्टिंग टाइप के स्ट्रक्चर्स बना सकें। तो इससे हमें सब सरफेस फ्लो के बारे में पता चलता है कि सब सरफेस फ्लो क्या है। इट हैज टू परकोलेट इन द ग्राउंड, अंडरग्राउंड लेयर्स में बी ऑफ ग्रेवल, सैंड, पेबल एंड लूज कोर्स मटीरियल, सच लेयर्स आर कॉल्ड एक्विफायर। ये एक्विफायर स्टोरेज नहीं है, एक्विफायर अंडरग्राउंड चैनल्स हैं। इन चैनल्स में पानी स्लो जाता है इसलिए हमको नॉन मानसून में भी वो पानी मिल सकता है, और उसी तरीके से हमें इन एक्विफायर्स को समझना चाहिए। कोई छोटा मोटा पर्च एक्विफायर हो सकता है जहाँ पे कि पानी थोड़ी देर के लिए स्टोर्ड रहे, पर ज्यादातर एक्विफायर जो हैं वो एक तरीके से अंडरग्राउंड चैनल्स हैं जिसमें वेलोसिटी थोड़ी कम होती है। मानसून के महीने में खास तौर से इस में हमें ग्राउंड वाटर को रिचार्ज करते हैं, सब सरफेस फ्लो चलता है, और नॉन मानसून फ्लो में, नॉन मानसून के टाइम में ग्राउंड वाटर से नदी में पानी उल्टी डायरेक्शन में आता है और उसे हम बेस फ्लो कहते हैं। ये भी एक कॉमन पार्लेंस की बात है और हमें इसको हाइड्रोलॉजिकल साइकिल के पार्ट की तरह देखना होगा। और पार्ट ये कहता है कि अगर एक्सेसिव रेन जो है वो बहुत तेजी से हो रही है तो उसका परकोलेशन बहुत कम होगा। परकोलेशन की लिमिटेशंस हैं, दो लिमिटेशंस हैं, एक लिमिटेशन है वेलोसिटी या ठहराव और दूसरी लिमिटेशन है परमीएबिलिटी
परवियसनेस ऑफ द क्राउन. हम बहुत सारे रेन वाटर हार्वेस्टिंग स्ट्रक्चर्स बनाते हैं जिसमें हम सैंड की ग्रेवल की लेयर्स देते हैं, इन्वर्टेड फिल्टर फॉर्म में देते हैं, वहाँ पे छत से पानी कलेक्ट करके उसमें जाने के लिए इकट्ठा करते हैं. तो इन सब में दो कंपोनेंट हैं. पहला कंपोनेंट है स्टोरेज का, छत वगैरह से सारा पानी इकट्ठा करके हम टैंक में डालते हैं, छोटे मोटे सम्प में डालते हैं. और दूसरा कंपोनेंट है एब्जॉर्प्शन का, एब्जॉर्प्शन के लिए हम उसमें एक खड्डा करते हैं, खड्डे में हम इन्वर्टेड फिल्टर डालते हैं, इन्वर्टेड फिल्टर के थ्रू वो अंदर जाता है. ये भी एक वाटर हार्वेस्टिंग स्ट्रक्चर्स हैं. और डैम्स या बैराज या चेक डैम्स या वियर्स, ये भी एक तरह के वाटर हार्वेस्टिंग स्ट्रक्चर्स ही हैं. इनमें भी हम पानी को स्टोर करते हैं, पानी को खड़ा रखते हैं, और जहाँ कहीं भी डैम या बैराज या वियर्स बनते हैं वहाँ पे ग्राउंड वाटर टेबल ऊपर आती है. और वो ऊपर क्यों आती है, इसका सीधा साधा कारण है कि वो भी एक तरह से वाटर हार्वेस्टिंग स्ट्रक्चर्स को वाटर हार्वेस्टिंग स्ट्रक्चर की तरह एक्ट करते हैं. वाटर हार्वेस्टिंग स्ट्रक्चर्स और नॉन वाटर हार्वेस्टिंग स्ट्रक्चर्स या वाटर रिसोर्सेज डेवलपमेंट प्रोजेक्ट्स, ये दो अलग अलग चीज नहीं है. इसी तरीके से ग्राउंड वाटर और सरफेस वाटर दो अलग अलग चीज नहीं है. पानी जो तेजी से बहता हुआ ऊपर से जाता, सर आपका आवाज नहीं आ रहा है. हेलो, मतो सर, ग्राउंड वाटर टेबल से नदी में, नदी के जो वैली है उसमें पानी आता है, उसको हम बेस फ्लो कहते हैं. लेकिन जो नदी है वो और नीचे जाएगी, और नीचे अगर आ जाएगी तो उसके बैंक्स के लेवल जो हैं वो कम मिलेंगे. तो ऊपर से जो नदी में जहां पर पानी का लेवल ज्यादा है वहां से वाटर वापस एक्वीफर में भी घुसता है. तो कितना पानी कितनी बार नदी में घुसा, कितनी बार वापस वो एक्वीफर में घुसा, कितनी बार वो वापस नदी में घुसा, कितनी बार वो वापस एक्वीफर में घुसा, इसकी मैपिंग करना बहुत मुश्किल है. ऐसा कोई फॉर्मूला नहीं है जिससे कि हम ये बता सकें कि ये पानी की बूंद ग्राउंड वाटर से आई है, ये पानी की बूंद सरफेस वाटर से आई है. लेकिन लार्जली हम ये कह सकते हैं कि भाई मुझे पानी कहाँ मिला. मुझे अगर पानी में ऐसी जगह मिला जहाँ मैंने बाल्टी डुबोई और पानी उठा लिया तो वो सरफेस वाटर है. और जहाँ अगर मुझे पानी के लिए खोदना पड़ा और खोदकर हाथ पीछे डाल के या रस्सी डालकर उस पानी को निकालना पड़ा, वो ग्राउंड वाटर है. लेकिन वाटर मैनेजर्स को ग्राउंड वाटर और सरफेस वाटर को एज ए सिंगल कंटिन्यूम फ्लोइंग फ्रॉम राइट फ्रॉम द प्लेस वेयर इट फेल ऑन अर्थ टू वेयर इट जॉइन सी तक एक सिंगल कंटिन्यूम के रूप में देखना चाहिए और उसी तरीके से उसको मैनेज करना चाहिए. तो अगर जब हम इस तरीके से उसको देखेंगे, इस तरीके से उसकी मापजोक करेंगे, इस तरीके से उसके यूटिलाइजेशन के प्लान बनाएंगे, तो ग्राउंड वाटर जो इनविजिबल है वो अपने आप विजिबल हो जाएगा. ये एक उसका स्कीमेटिक डायग्राम है कि कैसे एक्वीफर की वाटर टेबल और वेल करते हैं, कैसे नदी से पानी एक्वीफर में जाता है और कैसे पानी एक्वीफर से नदी में आता है. देन हमको कुछ कंसेप्ट भी समझने चाहिए जो कि कॉमन पार्लेंस में वैसे इंजीनियर्स में और फिर नहीं हुई. अब हुई है, हो गई अभी? हाँ हो गई सर, हो गई. थोड़ा लेट हो गई कुछ, बस कोई बात नहीं. हाँ थोड़ा लेट हो रही है, डिले आ रहा है, शायद नेटवर्क का प्रॉब्लम है. सो कैचमेंट वर्सेस बेसिन भी हमें समझना चाहिए कि जैसे हम एक पर्टिकुलर पॉइंट की बात करें, जैसे मान लो ऋषिकेश, तो ऋषिकेश तक का जो गंगा एरिया है उसको हम कैचमेंट कहेंगे. और जहाँ पे गंगा समुद्र में मिल जाएगी, गंगा सागर तक मान लीजिए पहुंच जाएगी, तो वहां तक का पूरा कैचमेंट एरिया जो है वो बेसिन कहलाता है. फिर भी हम लोग ज्यादातर बेसिन और कैचमेंट को
एज सिनोनिमसली यूज करते हैं। इसके अलावा कुछ कॉमन पार्लेंस में प्रॉब्लम होती है, जैसे हमारे यहाँ पर आपने कई बार एनडीटीवी पे न्यूज देखी होगी कि ताजे वाला से कल 1 लाख क्यूसेक पानी छोड़ा गया, आज 1.5 लाख क्यूसेक पानी छोड़ा गया और कुल मिलाकर अभी तक 2.5 लाख क्यूसेक पानी छोड़ा जा चुका है। तो ये एक तरह का मिसनॉमर है, ये ऐसी चीज है जैसे कि मैं कहूँ कि मैंने कल 50 किलोमीटर पर आवर की स्पीड से गाड़ी चलाई, आज 60 किलोमीटर पर स्पीड की गाड़ी चलाई, कुल मिलाकर मैंने 110 किलोमीटर पर आवर की स्पीड से गाड़ी चला ली। तो हमें थोड़ा सा इसकी वॉल्यूमेट्रिक यूनिट्स और रेट ऑफ फ्लो में अंतर समझना चाहिए। जिस तरीके से डिस्टेंस को हम मीटर में नापते हैं और वेलोसिटी को मीटर पर सेकंड में नापते हैं, उसी तरीके से रेट ऑफ डिस्चार्ज जो है उसको हम क्यूबिक मीटर पर सेकंड में नापते हैं। क्यूबिक मीटर इज द वॉल्यूम ऑफ वॉल्यूम मेजरमेंट यूनिट एंड क्यूबिक मीटर पर सेकंड इज द रेट ऑफ फ्लो ऑफ यूनिट। जब हम कहते हैं कि हमने 150,000 क्यूसेक पानी छोड़ा, तो इसका मतलब है 150,000 क्यूबिक फीट हर सेकंड छोड़ रहे हैं। एक घंटा छोड़ेंगे तो 150,000 इंटू 60 क्यूबिक फीट हो जाएगा। अगर हम 24 घंटे छोड़ेंगे तो 150,000 इंटू 60 इंटू 60 इंटू 24 इतना क्यूबिक फीट हो जाएगा। और इतने क्यूबिक फीट अगर हम एक दिन में नापें तो वो एक दिन का हो जाएगा, अगर हम पूरे साल का नापें तो उसे हम यील्ड ऑफ द रिवर कहते हैं या यील्ड ऑफ द वेल भी कह सकते हैं। जैसे वेल से हम 2 क्यूबिक पानी पंप कर रहे हैं, 2 क्यूबिक मीटर पर सेकेंड पानी पंप कर रहे हैं, तो वो 2 क्यूबिक मीटर तो पंपिंग रेट हो गई। और उसके बाद में उसको 3600 × 24 से मल्टीप्लाई कर दें तो वो उसका वेल का यील्ड आ जाएगा पर डे में, एक दिन का यील्ड कितना होगा। तो ये दो अच्छा, इसके अलावा एक और थोड़ा सा छोटा सा कंसेप्ट है जो कॉमन लोगों को जानना चाहिए। जिस तरीके से हमारा कैलेंडर होता है, उस कैलेंडर में 12 महीने होते हैं, हम 1 जनवरी से शुरू करते हैं उस कैलेंडर को और 31 दिसंबर को ख़त्म करते हैं। इसी तरीके से इंडियन सिस्टम ऑफ कैलेंडर होता है जहाँ हम स्थापना से शुरू करते हैं और अगली स्थापना पर वो कैलेंडर ख़त्म होता है। इसी तरीके से हमारी जो फाइनेंशियल ईयर है वो आपके 1 अप्रैल से शुरू होता है और अगली 31 मार्च से ख़त्म होता है। स्कूल कॉलेजेस के सेशन 1 जुलाई से ख़त्म होते हैं और अगली 30 जून को ख़त्म होते हैं। इसी तरीके से वाटर के लिए भी हमने एक वाटर ईयर बना रखा है, क्योंकि हमारी यहाँ पर वाटर का मुख्य सोर्स मानसून है। तो मानसून जो है वो जनरली जून जुलाई अगस्त और सेप्टेम्बर में आता है और उस समय हमारे सारे तालाब नदियाँ वगैरह सब खाली पड़ी होती हैं। 1 जून से हम आशा शुरू कर देते हैं कि प्री मानसून शावर्स आएंगी, मानसून यहाँ तक पहुँच गया, मानसून वहाँ तक पहुँच गया, इसके हमें एंडियोज आनी शुरू हो जाती है और हम वाटर की प्लानिंग शुरू कर देते हैं कि जब मानसून आएगा तब यहाँ पे बुआई होगी, जब आया नेक्स्ट आएगा तब इस बुआई के ऊपर हम पहली पानी लगाएंगे, दूसरा पानी लगाएंगे वगैरह वगैरह प्लानिंग शुरू हो जाती है। तो हम 1 जून से उसकी प्लानिंग शुरू करते हैं, 30 सितंबर तक हम जितना पानी यूज़ कर सकते हैं खरीफ में उतना यूज़ कर लेते हैं, बचा हुआ पानी हमारे रिजर्वायर्स में भर जाता है और हमारे पास उसके बाद में पानी आना बंद हो जाता है। तो हम बचे हुए साल के लिए प्लानिंग शुरू कर लेते हैं कि इसमें हम इतने एकड़ में रबी की फसल लगा सकेंगे, इतना हमें ड्रिंकिंग वाटर के लिए रिजर्व करके रखना है, कोई इंडस्ट्री है या कोई थर्मल पावर स्टेशन है या कोई न्यूक्लियर पावर स्टेशन है जिसकी के पानी की सप्लाई हम काट नहीं सकते, तो उसके लिए रिजर्व कर दिया जाता है और वो सब प्लानिंग की जा सकती है फॉर रिमेनिंग 8 मंथ्स, दैट इज अक्टूबर टू मई। इसीलिए हम वाटर ईयर जो है वो हमारा नॉर्मली 1 जून से 31 मई का होता है। और स्टोरेज की जो रिक्वायरमेंट है वो मैंने आपको बताया कि ड्राई सीजन और वेट सीजन के कारण होती है, इंडिया में ड्राई सीजन और वेट सीजन होते हैं इसीलिए हमको स्टोरेज की रिक्वायरमेंट होती है। ये एक ग्राफ है, ये ग्राफ विजिबल है सबको, ग्राफ दिख रहा है ये रेनफॉल का? जी सर दिख रहा है। यस सर दिख रहा है। तो ये ब्लू लाइन जो है
वो रेनफॉल है आपके लंदन का, यहाँ पे आपको स्टोरेज बिना क्रिएट किए काम चल जाएगा। और ये जो लाल वाली ग्राफ है, ये है ग्राफ दिल्ली की, यहाँ पे आप वाटर कंजर्वेशन वगैरह कितना ही कर लें, अल्टीमेटली आपको स्टोरेज क्रिएट करना पड़ेगा, और वो स्टोरेज ही दिल्ली में जनवरी टू मई पानी की सप्लाई कर सकता है। सो दिस इज ऑल व्हाट आई वांट टू से, माय बेसिक एम्फेसिस इज दैट वाटर साइकिल इज ए कंटिन्यूस प्रोसेस एंड सरफेस वाटर एंड सब सरफेस वाटर आर पार्ट ऑफ वन सिंगल क्वांटम, वन सिंगल स्ट्रेटा, वन सिंगल रिसोर्स विच फ्लोज टूवर्ड सी एट डिफरेंट वेलोसिटीज एंड डिफरेंट पाथ्स, और उसी के हिसाब से हम हमारा प्लानिंग करते हैं। और जब हम इकट्ठा एज एन इंटीग्रेटेड रिसोर्स की तरह जब हम इसको प्लान करेंगे तो ग्राउंड वाटर विल ऑल्सो बी विजिबल। थैंक यू वेरी मच। For your words of wisdom, I hope that it would have been a great learning curve for all attendees. Up next, now I would like to invite Mr. Manish Jaiswal, IES Deputy Director, Central Water Commission, to lead the panel on today's agenda, water conservation, to share his insight on the post notion of groundwater replenishment and how we as a citizens can contribute to it. May I come in? This is my Manish time. Bando. Hello. Thank you. Bando. Thank you. Ayushi, thanks a lot. Both Pyari Bachi and she is managing so well. We all liking her presentation. Thanks a lot. And firstly, I would like to thank Dr. Upadesh Verma, Mr. Krishna Trivedi ji, and Mr. Ved for inviting us here. And one more thing, definitely Mathur sir ke bare mein main thoda bata dun. Mathur sir is a stalwart in India in water sector. He is currently advising some of the states to do better in water sector. So he is also very proactive. He is proactively involved in the water sector after retirement also, and he is doing he did great service to the nation, and he is doing currently. So I think I am also lucky to be part of this webinar along with Mathur sir. Now I'd like to start. अब मैं बताना चाहूंगा आगे। माथुर सर ने, ही वाज प्योरली टेक्निकल एंड रियली हमें बहुत अच्छा लगा, और सारे बच्चे आई थिंक उनको भी काफी मोटिवेशन मिला होगा कि इंजीनियरिंग सेगमेंट में क्या क्या चीजें होती हैं, स्टार्टिंग फ्रॉम इंडस वैली सिविलाइजेशन, टॉकिंग अबाउट गंगा बेसिन, ब्रह्मपुत्रा बेसिन। सर ने मतलब काफी अच्छा समा बांध दिया। आई थिंक इट वॉज मतलब काफी अट्रैक्टिव था सर योर प्रेजेंटेशन। थोड़ा समय क्या करूंगा, शायद टाइम भी कम होगा, जैसा उपदेश सर ने अभी मुझे बोला है, तो मैं थोड़ा सा जर्नलिस्टिक रहूंगा। हेलो, एम आई ऑडिबल? यस, यू आर ऑडिबल। हाँ हाँ, तो थोड़ा सा मेरा जो रहेगा ब्रीफ, दैट विल बी अ काइंड ऑफ जर्नलिस्टिक इन नेचर, कि ये यूएन वाटर है एजेंसी, वो क्यों मनाया जाता है, व्हाट इज द पर्पस ऑफ declaring this 22nd March as a, you know, World Water Day. Every year, basically... Sir, थोड़ी आवाज तेज, थोड़ी आवाज। हेलो, आ रही है? थोड़ा अगर आप तेज बोल सके, थोड़ा स्पीकर है। अभी आ रही है? हेलो? यस सर, आ रही है, हल्का सा तेज बोलना पॉसिबल होगा। अभी आ रही है? हाँ हाँ, तो मेरा पर्पस जस्ट क्या था कि ये दिन हम क्यों मनाते हैं, तो इसका पर्पस क्या है कि यूएन वाटर एक इंटर कोऑर्डिनेटिंग एजेंसी है संयुक्त राष्ट्र की। तो पर्पस क्या है, इट इज अ ग्लोबल प्रॉब्लम वाटर दीज डेज,
और सर ने जैसे अपने प्रेजेंटेशन में स्टार्ट किया था, इसका जो हमारा थीम था जो कि ग्राउंड वाटर मेकिंग द इनविजिबल विजिबल, सर ने स्टार्टिंग में बोला था कि इनविजिबल क्यों लिखा है, इसका ये एक इंडिकेशन है कि ग्राउंड वाटर स्लोली एंड स्लोली गेटिंग जो टेबल है जो हैवली एंड इसका यूज होने के कारण ये टेबल डाउन हो रहा है, दैट्स व्हाई इसको जो इनविजिबल हो रहा है, हम स्ट्रक्चर बना के स्टोरेज बना के हम इनको रिविजिबल कर दें, बेसिकली जो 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 मैं समझाऊं इस थीम का मतलब मेकिंग द इनविजिबल विजिबल, ये कॉन्सेप्ट यहाँ से इसका जो मेरी समझ में आया। इसकी शुरुआत क्या हुई थी 1993 से, ये पहली बार वर्ल्ड वाटर डे मनाया गया था कि सो दैट इसका बेसिक पर्पस क्या है कि हम जो वर्ल्ड के जितने भी सिटीजन्स हैं, ऑर्गेनाइजेशन है, एवरी इंडिविजुअल, एवरी स्टूडेंट, दे शुड नो कि हाउ टू कंजर्व वाटर, इज सो मच प्रीसियस, हमें कैसे इसको मैनेज करना है, और एकदम फ्रॉम लोकली टू ग्लोबली हमें हर लेवल पे इसके लिए पूरा प्रयासरत रहना है कि हमें क्या क्या टेक्निकली हम कैसे सपोर्ट कर पाए, एंड यू नो फॉर्मली इनफॉर्मली जो भी हमारे गांव में जाएं तो डिफरेंट काइंड ऑफ स्ट्रक्चर्स होते हैं, तो जैसे सर ने दिखाया भी है पहले के जो लोग होते थे, जैसे कुछ को बोलते हैं रेन वाटर हार्वेस्टिंग टाइप के, किसी को सोक पीट बोलते हैं, किसी को लीच पीट बोलते हैं, कुछ पॉन्ड्स बनाए जाते हैं सो दैट कि वाटर कैन बी कंजर्व और ग्राउंड वाटर टेबल कैन बी अपग्रेडेड, मतलब उसका वो बनाया। तो थोड़ा सा मैं जो यूएन का पर्पज है उस पर आगे बढ़ना चाहूंगा। वर्ल्ड वाटर डे इज एन एनुअल यूनाइटेड नेशन ऑब्जर्वेशन फोकसिंग ऑन द इम्पोर्टेंस ऑफ फ्रेश वाटर। उपदेश सर ने स्टार्टिंग में बताया था कि 97% अबाउट साल्ट वाटर है, तो वही हमारे पास वही 3% ही फ्रेश वाटर होता है पूरे अगर हम धरती पे देखें तो, उस फ्रेश वाटर के कंजर्वेशन के लिए वी आर मोर फोकस्ड। और एम इसका क्या है, क्योंकि 2.2 बिलियन हमारी वर्ल्ड में लोग हैं जिनके पास लिविंग विदाउट एक्सेस टू सेफ वाटर, तो उसके इसके लिए कि सबको पानी हम मुहैया करा सके, इसके लिए इसका बेस मतलब जैसे आयुषी ने भी बोला था सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल नंबर 6, उसको ये प्रोग्राम पूरा सपोर्ट करने के लिए भी डिजाइन किया गया। और वाटर माथुर सर ने भी बोला कि जैसे किसी के लिए रिलीजन में भी इसका इम्पोर्टेंस है, स्कूल कॉलेज में हम इसको हाइजीन पर्पज से भी वाटर पीना अच्छा पीना पसंद करते हैं, बच्चों के ग्रोथ के लिए वाटर इम्पोर्टेंट होता है, तो वाटर हैज डिफरेंट मीनिंग्स टू डिफरेंट पीपल। और ग्राउंड वाटर थोड़ा सा सर ने भी काफी अच्छा टेक्निकली एक्सप्लेन किया था, मैं थोड़ा सा दो लाइन और डिफाइन कर दूंगा। ग्राउंड वाटर इज वाटर फाउंड अंडरग्राउंड इन एक्वीफर्स which are geological formation of rocks, sands and gravels that holds substantial quantities of water. Groundwater feeds springs, river, lakes and wetlands and seeps in the ocean. Sir ne jaise bataya aquifer to river to, basically main thoda sa aur engineering line mein aaunga, ye hydraulic wo basically pressure gradients hote hain, river mein agar pani zyada hai to wo pani seep karega groundwater ki taraf, groundwater table agar upar hai to वो रिवर में पानी आएगा, दैट जैसे माथुर साहब बोल रहे थे दैट इज कॉल्ड बेस फ्लो। तो थोड़ा सा मैं इसलिए टेक्निकल वर्ड यूज कर रहा हूँ कि सो दैट सो मेनी स्टूडेंट्स आर देयर, दे कैन बी मोटिवेटेड कि हाँ फ्यूचर में हमें इंजीनियरिंग करनी है, विच कोर्स टू फॉलो। ये सब इंजीनियरिंग ऐसा फील्ड है कि हम बहुत कुछ देश के लिए, लोगों के लिए, वर्ल्ड के लिए काफी अच्छा हम इस डायरेक्शन में कर सकते हैं। ग्राउंड वाटर अगर देखा जाए तो हमारी, अगर हम अपनी कंट्री की बात करते हैं तो बहुत सारे ऐसे एरिड रीजन्स हैं जहाँ पे लोगों को पानी तक नहीं मिलता है। आई हैव सीन, मैंने लोगों को रिवर्स के जो किनारे होते हैं वहां से बालू हटा के वाटर में पानी भर के पीते हुए देखा है। तो कई रीजन्स में सिचुएशन बहुत ग्रेव है। हम टैप खोल देते हैं थोड़ी देर तो उसमें, अगर 4-5 मिनट खोल दे तो उसमें 100-200 लीटर तक पानी हमारा नुकसान कर देते हैं। तो छोटी छोटी चीजों पे हमें ध्यान रखना है कि हम पानी को कैसे कंजर्व करें। और आज का थीम जो है ये ग्राउंड वाटर कंजर्वेशन से रिलेटेड है, इसीलिए आई एम मोर फोकस्ड आप डिस्कसिंग ग्राउंड वाटर हियर। और हम बाकी वी ऑल कैन प्ले अ मेजर रोल, अपने अपने लेवल पे जितने लोग हैं हम सबको जागरूक करें, बच्चों को जागरूक करें, टीचर्स को जागरूक करें, फैकल्टीज को जागरूक करें। ये एक दिन की चेन नहीं है, ये लॉन्ग लास्टिंग चेन है। हमें हमेशा सबको अवेयर करना है, जो इस प्रोग्राम का पर्पज भी है, एंड हमें करना है इस पे काम। और इस पे इनके लिए, वाटर कंजर्वेशन के लिए हमें सब तत्पर रहना है। और
जो की मैसेज है कि हमें इन विजुअल से इसको विजुअल बनाना है, उसके लिए जितने टाइप के स्ट्रक्चर्स होंगे हमें बनाने पड़ेंगे, और टेक्नोलॉजी हो या जो भी रिक्वायरमेंट्स हो, रिसोर्सेज हो, एकत्र करना पड़ेगा, और हमें इस डायरेक्शन में बहुत प्रयास करते रहना चाहिए, सो दैट कि जो भी डाउन ट्रेडन है या जिनको पानी नहीं पहुंच पाता है, जो दूर दराज एरियाज में है जिनको बिल्कुल कुछ पानी की फैसिलिटीज नहीं है, उन तक पानी मुहैया करवाया जा सके। एंड ऐसे भी अगर हम देखा जाए तो हमारा जो इंडिया की अगर बात करें तो करीब जो फार्मिंग सेक्टर है 50 to 60% लोग हैं जो फार्मिंग सेक्टर से जुड़े हुए, और जीडीपी का कंट्रीब्यूशन अगर देखा जाए तो इट्स अबाउट 70-20% ये फार्मिंग सेक्टर देखता है, और फार्मिंग सेक्टर ही ऐसा है जो मेजर चंक ग्राउंड वाटर का यूज करता है, और कहीं ना कहीं हम इनको सब्सिडी भी देते हैं इलेक्ट्रिसिटी और इन सब चीजों के लिए, तो जो एक्स्ट्रा टाइपिंग ऑफ वाटर होते हैं, तो ये कहीं ना कहीं थोड़े से प्रॉब्लमेटिक हो रहे हैं, बिकॉज यूज इज बेसिकली कंट्रोल्ड यूज नहीं होगा तो वाटर वेस्टेज शुरू हो जाते हैं, इंडस्ट्रीज यूज कर रही है, तो इन सारी छोटी छोटी चीजों को हमको ध्यान में रखना होगा, और एकजुट होके, एकमत होके, और हमें काम करना होगा। मिनिस्ट्री ऑफ वाटर रिसोर्सेज जो करंटली मिनिस्ट्री ऑफ जल शक्ति के नाम से जानी जाती है, उसने पिछले 3 सालों में जल शक्ति अभियान जो हमारे ऑनरेबल प्राइम मिनिस्टर हैं नरेंद्र मोदी जी, उनके डायरेक्शन से जो, और जो भी हमारे अधिकारीगण थे, जो भी मिनिस्टर्स से, हम पैन इंडिया टीम भी बनाई गई थी जो हर डिस्ट्रिक्ट में जा जाके जो जो ग्राउंड वाटर स्ट्रक्चर से, जो वेल्स थे, जो पुराने स्ट्रक्चर्स थे, जो पॉन्ड्स थे जो सूख गए थे, उनको रिज्यूनवेट करने के लिए पूरा का पूरा पिछले 2-3 साल से इस पे हैवीली फोकस्ड है। तो हमारा देश, हमारी कंट्री, हमारा वाटर सेक्टर, हमारे इंजीनियर्स, दे आर डूइंग वेल फॉर दिस कंट्री एंड दे आर ट्राइंग, एवरीबॉडी इज ट्राइंग हार्ड। हमारा जो फ्यूचर जनरेशन है, आई विल रिक्वेस्ट ऑन बिहाफ ऑफ आवर फ्रेटर्निटी की सभी लोग एक दूसरे को जागरूक करते रहें, घरों से लेके, अपने मोहल्ले से लेके, अपनी सोसाइटी, अपना डिस्ट्रिक्ट, अपना स्टेट, हर लेवल पे हम वाटर के लिए अलर्ट रहें, कहीं भी हम वेस्टेज ना करें, और एक दूसरे को हम जितना हो सके मोटिवेट भी करें कि ये अवेयरनेस फैलाते रहें। और इन्हीं शब्दों के साथ मैं विराम देना चाहूँगा। थैंक यू वेरी मच ऑर्गेनाइजिंग टीम, डॉक्टर उपदेश वर्मा जी, कृष्णा त्रिवेदी जी, वेद जी, आयुषी, एंड थैंक यू माथुर सर फॉर मेकिंग मी बीइंग पार्ट ऑफ दिस वेबिनार। थैंक यू, थैंक्स अ लॉट, थैंक यू सर। थैंक यू वेरी मच मनीष फॉर थैंक यू सर बीइंग दिस इवेंट ए ग्रैंड सक्सेस, बिकॉज आप लोग माथुर सर और आपकी वजह से, क्योंकि आप लोग खुद ही इस फील्ड में काम कर रहे हैं, वाटर से रिलेटेड काम कर रहे हैं, और माथुर सर का तो एक्सपोजर बहुत वाइड है, पूरे ऑल ओवर इंडिया सर जो है कंसल्ट करते हैं, सभी लोग वाटर के क्षेत्र में अगर कोई भी काम हो तो माथुर सर से कंसल्ट करते हैं, और ऑल्सो यू आर लाइक टेकिंग केयर ऑफ गंगा वाटर मिशन एंड ऑल द थिंग्स, तो थैंक यू वेरी मच। अब आई थिंक दिस इज ए टाइम फॉर क्वेश्चन आंसर्स, तो किसी भी पार्टिसिपेंट को कुछ क्वेश्चंस पूछने हैं रिलेटेड टू वाटर, ग्राउंड वाटर स्ट्रक्चर्स, एनीथिंग रिलेटेड टू वाटर, तो इधर दे कैन रेज देयर हैंड्स, तो आई विल अनम्यूट देम और जस्ट टाइप ऑन द चैट मैसेज। तो इन द मीन वाइल आई थिंक आयुषी, कृष्णा, इफ द स्टूडेंट हु आर जॉइंट, एक्चुअली यहाँ पे ना बहुत सारे स्टूडेंट हैं जो कि प्रोजेक्टर पे देख रहे हैं, कम से कम मोर देन 100 स्टूडेंट्स हैं, तो अगर उनसे, उनको कोई क्वेश्चंस है तो प्लीज उनसे क्वेश्चन ले सकते हैं अभी हम। कृष्णा, सो मे आई मे नाउ ओपन द फ्लोर फॉर क्वेश्चंस एंड आंसर सेशंस। ओके, तो इतने अगर क्वेश्चंस जैसे बच्चे पूछेंगे तो मैं एक क्वेश्चन पूछ लेता हूँ कि हम जो अपने
आस पड़ोस में या अपने घर में बहुत सारी चीजें होती हैं जो हमें पता तो होती है बट हम लोग करते नहीं है, तो आप लोग अगर बताएंगे बच्चों को या और ऑडियंस को कि भाई ये चीज करो जिससे कि आप कंजर्व कर सकते हो वाटर, तो प्लीज सर मनीष जी और माथुर सर कुछ ऐसे हिंट्स बच्चों को दीजिए जिससे कि वो इस चीज की तरफ अग्रसर हो कि मतलब वाटर को सेव करके रखे और उसे जो वेस्ट ना करे। माथुर सर को तो मैं इनवाइट करूंगा, एक लाइन बोल दूं, एक दिन बिना पानी के रह जाओ, पानी की इंपॉर्टेंस। मेरा ऐसा मानना है कि पानी की इम्पोर्टेंस करीब करीब सबको मालूम है। फॉर एग्जाम्पल जब राजस्थान में हम जाते हैं तो पता चलता है कि हम तो राजस्थान में रह ही रहे हैं तो पता चलता है कि भाई हमें अगर कोई कहे कि आप पानी की इम्पोर्टेंस समझो तो हम कहेंगे यार पानी की इम्पोर्टेंस तो हमारे समझ में आई हुई है, आप ये बताओ कि हम करें क्या, हम कैसे कम पानी से काम चलाएं, ये आप हमको बताओ, या कैसे हम उस पानी को स्टोर कर सकें या कुछ कहीं से ट्रांसपोर्ट कर सकें। तो ऐसे टाइम पे आपको खाली अवेयरनेस तो वहाँ पर होती है, सभी को ये पता है, थोड़े बहुत बिहेवियरल चेंजेस हम ला सकते हैं जहाँ पे कि नदी पानी को नल खुला नहीं छोड़ना है या ऐसा कुछ नहीं करना है, इस टाइप की चीज़ें हम कह सकते हैं, लेकिन इन ये सब चीज़ों से हम काफी आगे आ चुके हैं। हमें वाटर रिसोर्सेज डे हमने पहली बार इंडिया में 1987 में मनाया था, 1993 या 4 में शायद इसको वर्ल्ड वाटर डे में डिक्लेयर किया गया था, और उसके बाद से हम 50 साल आगे आ गए हैं, और अब भी हम लोगों को खाली यही कहते रहेंगे कि फ्लश में एक ईंट डाल दो तो कम पानी फ्लश होगा, या फला चीज कर लोगे तो पानी बच जाएगा, इससे हमें आगे बढ़ने की ज़रूरत है। हमारे पास इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी है, हमारे पास आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का ज़माना आ रहा है, हमारे पास मशीन लर्निंग का ज़माना आ रहा है, डेटा का हमारे पास विशाल भंडार फ्रीली अवेलेबल होता है गूगल अर्थ और गूगल इंजन के जरिए। हमारी एटमॉस्फेरिक साइंस ने इतनी तरक्की कर ली है, पुराने जमाने में हम मजाक करते थे कि IMD ने बोला है कि आज वहाँ पर बरसात होगी तो तुम्हें छाता ले जाने की ज़रूरत नहीं है, वहाँ पे आज बरसात बिल्कुल नहीं होगी, लेकिन आज के ज़माने में हमारी IMD की फोरकास्ट लगभग 95-96% करेक्ट होती है। तो हम इतना आगे आ चुके हैं, हम विज्ञान और टेक्नोलॉजी का मुख्य उद्देश्य जो होता है वो होता है मानव की सहायता करने का। तो हमारे यहाँ पर इस चीज की ज्यादा जरूरत है कि कैसे हम इन सब चीजों को पानी की कमी को दूर करने में उपयोग ले सकें, कैसे हम इन चीजों को पानी के सदुपयोग के लिए उपयोग में ले सकें। जैसे कि आज हम कई बार देखते हैं कि सेंसर वाले नल लगे हुए हैं तो उसके नीचे जब हाथ रखोगे तो ही वो चलेगा और वरना वो नहीं चलेगा। ये टेक्नोलॉजी बहुत पुरानी है और बहुत सालों से यूज हो रही है, और ये खाली फैंसी 5-स्टार होटलों में या एयरपोर्ट पे यूज होती है, लेकिन क्यों ना हम आम जीवन में पैडल ऑपरेटेड नल यूज कर लें जिससे कि हम पैडल पर पानी रखें तो ही पानी चलेगा, और जैसे ही हम वहां से हटकर दूर हो तो वो पानी बंद हो जाएगा। क्यों ना हम इस तरह की टेक्नोलॉजी को पॉपुलर करें, क्यों ना हम डेटा को यूज करते हुए ये देखें कि भाई इस जगह पे वाटर टेबल कम हो गया है तो यहाँ पर हम वाटर इंटेंसिव क्रॉप ना लगाएं, और जहाँ पर वाटर लेवल थोड़ा सा बढ़ा हुआ है वहीं पर हम इस तरह की क्रॉप लगाएं, क्यों ना हम मशीन लर्निंग का उपयोग करते हुए जो IMD की इंफॉर्मेशन आ रही है उसको हम वाटर की इंफॉर्मेशन में कन्वर्ट कर लें, और एग्रीकल्चरलिस्ट को ये बता पाएं कि हमें इस एरिया में इतनी ही इरिगेशन करनी चाहिए क्योंकि मानसून की स्थिति ऐसी है। क्यों ना हम जो हमारी
टेक्नोलॉजी डेवलप हुई है, इतना डेटाबेस हमारा डेवलप हुआ है। हमें 1960s 1970s की इमेजरीज हमारे पास हैं और आज की इमेजरीज हमारे पास हैं। ग्रेजुअली वो किस तरीके से चेंज हुई है, इस इंफॉर्मेशन को हम मशीन लर्निंग के माध्यम से एक्सट्रैक्ट करें और आम किसान को ये बता सकें कि भैया पहले तू यहाँ पर गेहूँ बोया करता था, आज तू यहाँ पे गेहूँ मत बो, आज यहाँ पे फलानी चीज बोएगा तो ज़्यादा अच्छा होगा। इस तरीके से हमें अब मतलब टेक्नोलॉजी को यूज करके और ह्यूमन रेस को बचाना है, सस्टेनेबल डेवलपमेंट में बनाना है। तो जिस तरीके से अभी मनीष ने कहा कि वाटर रिसोर्सेज इंजीनियरिंग जो है वो वाटर रिसोर्सेज इंजीनियरिंग है और उसका बेसिक सिविल इंजीनियरिंग है, वाटर रिसोर्सेज इंजीनियरिंग अब एक मल्टी फंक्शनल मल्टी फील्ड इंजीनियरिंग बन गई है। और जिस तरीके से आज हमारा जो डेवलपमेंट सॉफ्ट स्किल्स की तरफ हो रहा है, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस की तरफ हो रहा है और मशीन लर्निंग की तरफ, AI ML की तरफ हो रहा है, अगर हम AI ML का यूज करके वाटर को मनुष्य के लिए इस तरीके से उपयोगी बना सकें कि हम वाटर वार करने से बच जाएं। जैसे हम कई बार ये देखते हैं कि कर्नाटका और तमिलनाडु में लड़ाई हो रही है, सिर्फ इसलिए हो रही है क्योंकि फर्स्ट मानसून फेल हो गया है और सेकंड मानसून के बारे में हमको पता नहीं है, इसलिए वो अपना पानी बचा के रखना चाहता है, वो अपना पानी ज्यादा मांग रहा है। क्या हम AI ML का यूज करके फर्स्ट मानसून और सेकंड मानसून के बीच में ऐसा कोरिलेशन निकाल सकें और उनको बता सकें भैया कोई बात नहीं, फर्स्ट मानसून फेल हो गया तो सेकंड मानसून अच्छा आएगा, लड़ो मत। तो ये एक तरीके से बहुत बड़ी वाटर रिसोर्सेज मैनेजमेंट की नई फील्ड होगी। इस तरीके से हमको नए नए फील्ड खोजने हैं, नए नए आयाम देने हैं और इस तरीके से हमको वाटर को जन जन तक पहुंचाना है। और इसी में मैं आयुष के जनरेशन के लोगों से सहयोग चाहता हूं। थैंक यू सर फॉर रिमार्केबल एंड इनसाइटफुल एक्सपीरियंस। होप दिस विल मोटिवेट स्टूडेंट्स टू फॉलो अ मोर प्रैग्मेटिक अप्रोच टुवर्ड्स मेकिंग आवर अर्थ मोर लिवेबल फॉर एवरीवन। Now, I would like to request Mr. Ajit Singh, founder Kushigram and CEO Radiance Media, to give a concluding remark on today's discussion. So over to you, sir. Yeah, Kushi, sorry, Ajit ji ko bulate hain kyunki unke kuch questions bhi hain. Usse pehle kuch questions hain jo ki hamare YouTube पे मोर देन 100 लोग हैं अभी ऑनलाइन है, तो उनमें से कुछ क्वेश्चन हैं। जैसे किरण मोरे जी हैं, उन्होंने पूछा कि भारत में घटते जल स्तर का मुख्य कारण क्या हो सकता है, और उनका दूसरा क्वेश्चन था जल एवं भूजल का अति उपयोग कैसे कम करें। तो आई थिंक आप मातुसर और मनीष जी इसका आंसर दें। भारत में घटते मैं इसका जवाब दे देता हूँ। माथुर सर हैं क्या? अच्छा चलो मैं माथुर सर हैं, प्रोजेक्ट रिपोर्ट्स और DPRs और नहीं मिले हैं वो उनको हैंडल करना है, डेटा का मैं हैंडल करूंगा। चलिए मैं बताता हूँ अभी इस क्वेश्चन का जवाब। बेसिकली क्या है, प्रोजेक्ट रिपोर्ट्स और DPRs और सर को म्यूट कर दीजिए, मुझे लग रहा है इस डिस्कसिंग समझो उसके बारे में उनको। वो आ गए। अच्छा और नहीं लिखी है? ठीक है। इसका सबसे मेजर कारण क्या है कि हाँ जैसे इंडस्ट्रियल वेस्टेज ऑफ वाटर, अभी मैंने बोला था अपने उसमें डिस्कशन में कि जो एग्रीकल्चर में ये सब्सिडीज भी दी जाती है, 70% वाटर मतलब यूज किया जाता है, जो हमारा ग्लोबली अवेलेबल वाटर है 70% इरिगेशन और फूड प्रोडक्शन के लिए यूज होता है। तो एग्रीकल्चर के दौरान हैवीली ट्रैप किए जाते हैं और ये मतलब अनरेगुलेटेड है, कोई जितना चाहे उतना निकाल सकता है। तो ये सबसे बड़ा रीजन जो है ये एक एग्रीकल्चर सेक्टर है जिसमें अनरेगुलेटेड होना चाहिए पानी, लेकिन रेगुलेटेड होना चाहिए। और अभी माथुर सर भी उसी दौरान बोल रहे थे ना कि जैसे वाटर है, गन्ना है, ये सब
बहुत पानी वाटर इंटेंसिव क्रॉप है, दे रिक्वायर्ड वेरी मच वाटर, और कई बार इन लोग की वो करनी पड़ती है सिंचाई, तो इसलिए कि जैसे जहां पानी कम है वहां पे वाटर इंटेंसिव क्रॉप ना लगाएं, वहां पे कुछ ऐसे कमर्शियल क्रॉप लगाएं जो कम वाटर में ज्यादा फलित होते हैं। एक सबसे बड़ा यहाँ पे हम कंट्रीब्यूट कर सकते हैं यहाँ पे थोड़ा टेबल ओबल ऊपर लाने में, और प्लस इवन डोमेस्ट जो बहुत सारी इंडस्ट्रीज है वहां पे वाटर वेस्टेज भी बहुत ज्यादा होता है, और एक होता है कि एक पॉल्यूशन भी बहुत बड़ा रीजन है जिससे हम वाटर यूज नहीं कर पा रहे हैं, और एक डिफॉरेस्टेशन भी है जिसको बोलते हैं जंगल कटना, पेड़ कटना, क्योंकि क्या पेड़ क्या करता है, सॉयल मॉइस्चर को ट्रैप करके रखता है, सॉयल मॉइस्चर को ट्रैप करके रखेगा इसका मतलब आपका अंडरग्राउंड वाटर टेबल आपका वो वाटर रिटेन करके रखता है, और बाकी नेचुरल रिसोर्सेज भी मतलब होता है कि बहुत सारे खनिज और ये सब चीजें की जाती है, तो उसके दौरान भी हमारा बहुत सारा वाटर मतलब वेस्ट होता है, और पॉल्यूशन तो ऑटोमेटिक एक रीजन है, और बहुत सारी इंडस्ट्रीज आजकल वाटर को अनयूज्ड बना देती हैं। फॉर एग्जांपल ग्राउंड वाटर का मैं बता रहा हूँ, अभी दो सबसे मेन है कंटामिनेंट्स आर्सेनिक एंड फ्लोराइड, जो जो बहुत न्यूज में भी कभी कभी रहते हैं कि इसकी वजह से पानी हम पी नहीं सकते, ग्राउंड वाटर यूज नहीं कर सकते। आई थिंक आई एम एबल टू सेटिस्फाई द क्वेरी ऑफ द पर्सन, and thank you very much for asking this जी question. मनी जी, एक क्वेश्चन और है, डॉक्टर संगीता अग्रवाल जी है जो कि वाटर पे काम करती हैं, तो उन्होंने पूछा है कि व्हाट इज द रीजन फॉर एक्सीडिंग एक्सीडेड अमाउंट ऑफ एसई एंड एचजी2 प्लस ग्राउंड वाटर, तो मतलब इसका क्या हो सकता है कि एसई एंड एचजी2 प्लस कुछ एलिमेंट ये ग्राउंड वाटर में ज्यादा पाए जा रहे हैं सर? क्या क्या फिर से बोलिएगा सर, वो एस क्या बोल रहे थे आप? एस ई, एक तो एलिमेंट बताया उन्होंने एस ई और एच जी टू प्लस। आई विल लाइक सर दिस क्वेश्चन, यस सर, ये जो प्रॉब्लम हो रही है ये प्रॉब्लम ग्राउंड वाटर के दोहन से हो रही है, जिस तरीके से मैंने आपको बताया था कि सबसरफेस वाटर फ्लो को अगर आप एक्वेफर को चैनल माने, उसको स्टोरेज ना माने, और उतना ही पानी का यूज करें जितना कि उसमें फ्लो हो रहा है, तो वो ग्राउंड वाटर एक तरह का रिसोर्स है। जब भी हम इस तरीके से ग्राउंड वाटर के, जब भी हम रिसोर्स प्लानिंग करते हैं, तो हमें सबसे पहले सरफेस वाटर को यूज करना चाहिए जो कि बह के बहुत तेजी से नीचे जा रहा है, समुद्र की तरफ जा रहा है, उसको रोक के उसको यूज करना चाहिए, और अगर वो हमारे आसपास नहीं है, दूर से लाना पड़ रहा है, तो हमें सब सरफेस एक्वेफायर में जितना रिचार्जेबल ग्राउंड वाटर फ्लो है वो उसको यूज करना चाहिए, उतना ही जितना कि वो रिचार्ज हो सके, उतना ही जितना कि वो परमिटिविटी के हिसाब से वहां तक पानी जा सके और स्टैंडिंग वाटर वहां पर जा सके, ऊपर जो सरफेस पे पड़ा हुआ है इससे ज्यादा का यूज नहीं करना चाहिए। बीच में कुछ ऐसे मिसकंसेप्शन आए कि हम लोगों ने ये कहना शुरू कर दिया कि ग्राउंड वाटर तो सबके पास खूब सारा अवेलेबल है, और ग्राउंड वाटर को आप जितना खींचोगे उतना सरफेस वाटर से वो रिचार्ज हो जाएगा। ऐसे ऐसे कुछ हमारे यहाँ पर फ्यूडो साइंसेस डेवलप हो जाती हैं जो दिखती तो साइंस की तरह है, और उनको ट्रेडिशनल विजडम में पैकेज कर दिया जाता है कि ये ट्रेडिशनल विजडम है, और उससे हमारे यहाँ पर कुछ भावनाएं क्रिएट कर दी जाती है। तो इन एरिया में भी हमारे यहाँ पर ये कहा गया कि आप ग्राउंड वाटर को फुली यूटिलाइज कीजिए और जितना मैक्सिमम खींच सकते हैं खींच लीजिए, बड़े बड़े मोटर लगाकर खींच लीजिए, और ये तो चूंकि रिचार्जेबल रिचार्जेबल स्टोरेज है इसलिए सरफेस वाटर से जब भी नेक्स्ट बरसात आएगी वो चार्ज हो जाएगा, वो नेक्स्ट वाटर बरसात में चार्ज नहीं हो सकता क्योंकि उसकी रेट ऑफ रिचार्ज तो वही है जो उसकी परमिबिलिटी तय की हुई है, उस परमिबिलिटी से ज़्यादा वो रिचार्ज नहीं हो सकता। और नतीजा ये हुआ कि हमने उस मिनरल वाटर को भी खींच लिया जो कि बरसों से 100-200 साल से किसी पर्च्ड एक्वीफायर में ट्रैप्ड था, और उस मिनरल वाटर को जब हमने खींचा तो उसके साथ साथ जियोजेनिक एलिमेंट्स भी हमारे आ गए, उसमें आयरन, मर्क्यूरी,
और ऐसी पता नहीं सेलेनियम होगा या ऐसे और भी कई हैवी एलिमेंट्स हैं जिनकी की हम ट्रीटमेंट भी नहीं कर पा रहे हैं, वो ग्राउंड वाटर में आना शुरू हो गया है. नाउ दैट इज चैलेंज नॉट ओनली टू वाटर रिसोर्सेज इंजीनियर्स, इट इज चैलेंज इवन टू केमिकल इंजीनियर्स, हाउ टू सेपरेट इट फ्रॉम वाटर एंड मेक द वाटर रीड्रिंकेबल. सो ये जो हमारी जियोजेनिक इम्प्योरिटीज ग्राउंड वाटर में आई है, ये हमारी एक स्यूडो साइंस के कारण आई है. और ये जो मैंने हाइड्रोलॉजिकल साइकिल और ये टर्मिनोलॉजीज आपको बताने की कोशिश की है, ये इसीलिए की है कि जब भी कोई स्यूडो साइंटिस्ट आपको कोई थ्योरी परोसने की कोशिश करे तो आप उसमें फिट करके देखें कि ये कहाँ पर आएगा. जैसे कई बार हमको कोई कहता है कि मैं आपको पानी से पेट्रोल बना दूंगा, पानी में हमें एक पुड़ी की से पुड़िया से कुछ डालूंगा और वो पानी पेट्रोल में कन्वर्ट हो जाएगा और उससे एक बाइक जो है वो 30 किलोमीटर चल जाएगी. तो हमें उससे पूछना पड़ेगा, भैया तो कार्बन कहाँ से लाया, पेट्रोल में जितना कार्बन है वो इसमें कहाँ गया. जब तक हम ये नहीं पूछेंगे तब तक स्यूडो साइंटिस्ट जो हैं वो स्यूडो साइंस के नाम पर थ्योरीज भी बनाएंगे, उनकी थ्योरीज डिसीजन मेकर्स को ज़्यादा समझ में आएगी. जैसे इसी एग्जाम्पल में जब हम लेंगे तो जो पानी से पेट्रोल बनाने वाला था वो उसको द देन तमिलनाडु के जो चीफ मिनिस्टर थे एम करुणानिधि, उन्होंने अपने ऑफिस में बुलाया और उससे डेमोन्स्ट्रेशन लिया एज इफ उसको उसने नोबेल प्राइज विनिंग डिस्कवरी कर दी. उसने थोड़ी बहुत की, कुछ लोगों को ठगा, कुछ लोग रिसर्च फाउंडेशन से पैसा लिया और चलता बना, ज़्यादा फर्क नहीं पड़ा. लेकिन ऐसी थ्योरी पर जब हमारे डिसीजन मेकर्स एक्ट करना शुरू करते हैं वाटर सेक्टर में, तो हम इररिपेरेबल डैमेजेस कर देते हैं. और ऐसा इररिपेरेबल डैमेज जो है वो वेस्ट बंगाल में, उड़ीसा में और झारखंड के उस एरिया में हुआ है जहाँ पे जियोजेनिक इम्प्योरिटीज जो हैं वो किसी जहाँ पर हजारों साल से छुपी हुई बैठी हुई थी वहाँ से वो रिचार्जेबल एक्विफायर में आ गई है. अब हम जब भी उसमें रिचार्जेबल एक्विफायर से पानी निकालते हैं तो उसके साथ में वो जियोजेनिक इम्प्योरिटीज भी आती हैं. ये आपको दिखाई नहीं देंगी, ये बहुत कम मात्रा में होती हैं, ट्रेसेस में होती हैं, लेकिन ये ट्रेसेस आपको जीवन भर के लिए अपंग कर देने के लिए पर्याप्त होती है. इसलिए जब भी कोई नई थ्योरी लाए तो उसको आप साइंस पे टेस्ट करो. इंजीनियरों के प्रति कुछ इंजीनियर्स डेफिनेटली हैवी इंजीनियरिंग सॉल्यूशंस देते हैं कमीशनों के लिए और उसके लिए, उनको आप फिल्टर कर दीजिए. लेकिन बची हुई रैशनल इंजीनियरिंग और साइंस को साथ उस स्यूडो साइंसेस को टकराने की कोशिश कीजिए. जस्ट बिकॉज आपको इंजीनियरों से या वैज्ञानिकों से थोड़ी सी छेड़े, किसी स्यूडो साइंस को अगर वाटर सेक्टर में हम अपना लेते हैं तो वो वाटर सेक्टर को परमानेंटली डैमेज कर सकता है. और जियोजेनिक इम्प्योरिटीज इन ग्राउंड वाटर जो है वो एक बहुत बड़ा एग्जाम्पल है. हमें इसको बहुत प्रचारित करना चाहिए, लोगों को बताना चाहिए कि किस तरीके से हमने ऐसी गलतियां की है और भविष्य में ऐसी गलतियां ना करें. थैंक यू. थैंक यू वेरी मच सर फॉर आंसरिंग द ऑल द क्वेरीज. नाउ आई इनवाइट अजीत सर फ्रॉम खुशीग्राम फाउंडेशन. उनके कुछ क्वेश्चन भी हैं एंड ही इज वर्किंग वेरी वेल. सो प्लीज अनुज. हेलो अजीत सर. शुड आई स्टार्ट? नमस्कार टू एवरीवन. Can you hear me? आवाज आ रही है मेरी? यस सर, आवाज आ रही है. हाँ जी, आपकी आवाज आ रही है. माथुर जी ने बहुत अच्छे से एक्सप्लेन किया पूरा एकदम, मतलब हमारा तो पूरा नॉलेज रिवाइंड हो गया पूरे साइंसेस का और स्पेशली वाटर का. तो बहुत अच्छा लगा, खास करके काफी स्टूडेंट्स हैं तो ये बहुत अच्छा रहा. बहुत अच्छे से उन्होंने समझाया पूरे प्रोसेसेस को, पूरे सिस्टम्स को और चैलेंजेस भी बताए. और मनीष जी ने भी बड़े अच्छे से उसको आगे बढ़ाया एज नेक्स्ट स्पीकर. तो दोनों लोगों को धन्यवाद भी, मैं धन्यवाद. हालांकि कोई
अजीत सर आपकी आवाज भी आ रही है। अजीत सर फोन से कर रहा हूँ, अब आवाज आ रही है? जी जी आ रही है। एक सेकंड, इसको उधर ले जाइए, वाइब्रेट करेगा। उधर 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 दूसरे कमरे में। सॉरी मैं फोन से ही कर लेता हूं। अभी आवाज आ रही है ठीक से ना? मेरी आवाज आ रही है अभी? आ रही है, आ रही है, ऑडिबल आ रही है, आ रही है। मेरी आवाज आ रही है अभी? यस सर यू आर ऑडिबल। ये दरवाजा बंद करो, अब मैं ये कह रहा हूँ कि दोनों स्पीकर्स ने अच्छे से बताया और कुछ कहने के लिए आगे नहीं है, लेकिन एक चीज कहना है कि जो चैलेंजेस है उन चैलेंज हम कैसे एक्शन ले पाते हैं ये बहुत ही बातें हैं, और कैसे हम अपने गोल्स जो है करना है, कितनी क्वांटिटी हम करें वेस्ट ना करें अपना यूसेज को वाटर का, और साथ ही साथ हम जो थोड़ा पानी बचता है उसको रियूज रिसाइकिल करें, जैसे ये कैसे ऑन ग्राउंड हो पाएगा ये बहुत बड़ा चैलेंज है, और इसमें हमारे जो साइंटिस्ट हैं जो माथुर जी हैं और मनीष जी हैं गाइड कर सकते हैं, लेकिन रूल हमें बनाने पड़ेंगे और इसको फॉलो भी करना पड़ेगा ऑन ग्राउंड, तो ये बहुत इम्पोर्टेंट है। पॉइंट है कि पानी में जो पोल्यूशन होता है, जो चाहे इंडस्ट्रियल पोल्यूशन हो चाहे हमारा म्युनिसिपल वेस्ट हो, पड़ेगा हम क्यों नहीं म्युनिसिपल वेस्ट वाटर को खुद ही मैनेज करें, वाटर को रिसाइकिल करें और फिर रीयूज करें अपने के काम में, गाड़ियों को जो धोना है या और भी जो सफाई के काम होते हैं उसको करने में, ये भी बहुत इम्पोर्टेंट अपना वाटर। तो माथुर बोल रहे थे कि अब हमारे पास टेक्नोलॉजीज हैं, बहुत सारी चीजें हैं जिसके इनको तो हम मेजर करें और देखें कि हमारा पर पर्सन या पर हाउस होल्ड कितनी हम वाटर को यूज कर रहे हैं या कितना यूज कर रहे हैं, ये बहुत इंपॉर्टेंट है आइडेंटिफाई करना, रोकने के लिए और मेजर्स भी अपनाने चाहिए, ये बहुत जरूरी है। इंजीनियरिंग के साथ सोशल जो और चीजें वो समझना लोगों को जरूरी है, क्योंकि टेक्नोलॉजी तो है हमारे साथ देगी लेकिन तो हम खुद एक्शन लेंगे तब, तो नहीं सोशल लेवल पे भी एक्शन लेना चाहिए। मैं ज्यादा नहीं, समय हो गया तो बस इतना ही कहूंगा, धन्यवाद। Yeah, thank you, Adi sir, for sharing the good thoughts. And right, Krishna Rivedi ji, for any remarks, Krishna? Just 1 minute. I'm starting my. Okay. Okay. Hi, everyone. I am grateful to. Mr. S. N. Mathur sir, and Deputy IAS of Manish sir, who got time out of their schedule to enlighten the student regarding this topic of water conservation. अभी एक बहुत ही important quote मैंने पढ़ा था, the world does not need one more misinformed savior, that it's his job to save the world. So, इसी concept से हमने ये idea है together we dream. Just
जिसमें हम बात करते हैं कि सब लोग कैसे साथ आके एक बेहतर दुनिया बना सकते हैं, क्योंकि इवेंचुअली जो हम चाहते हैं करना वो एक बहुत बड़े स्केल पे करना पड़ेगा एंड वो कुछ लोग नहीं कर सकते. So I am grateful for both the guest speaker and the organizing team, जिनकी वजह से students इन topics से starting हो पा रही है, वो at least सोच रहे हैं इस topics में. एक अमरोहा से राधा कृष्ण पब्लिक स्कूल ने भी हमें ज्वाइन किया था. So I am grateful to its principal Vivek Tiwari sir. Thank you everyone. It's great hosting you all. Thank you. Thank you Krishna, thank you Adil sir, thank you Manish ji, thank you Mathur sir. बहुत सारे questions हैं क्योंकि अभी limited time है, तो I think I think all the speakers, all the school students, especially Krishna, I think one student is waiting from Doha. So you can please call. Yeah, 5 more minutes. Yes, sir. Can we see? Ritik, could you please unmute Ritik? Okay. Ritik is not there. You can unmute Krishna Tiwari. Who? Wait, sir. Could you please let me know whose Prakash name Tiwari. We should unmute? From the guest speaker, those who wanted to say from Amroha school, please raise your hand. Yeah. So there is a hand raised by Adesh Singh. Yes, sir. This is Adesh Singh, principal of the Aryans School, Joya. It was indeed a wonderful initiative taken up. Yeah, it was indeed a wonderful initiative taken up by the organizer. And really. हम लोग जिस चीज की सबसे ज्यादा जरूरत होती है उसको बड़ा लाइटली लेकर चलते हैं, जो इजीली अवेलेबल है. आज की डेट में वाटर और ऑक्सीजन जो इजीली अवेलेबल है, ऑक्सीजन की कमी तो कोविड ने याद दिला दी कि पेड़ नहीं लगाओगे तो ऑक्सीजन बोतल में और ऑक्सीजन सिलेंडर से खरीदनी पड़ेगी. अभी वाटर के लिए हम लोग वेट कर रहे हैं कि शायद कोई और ऐसी पैंडेमिक आए, तब हम वाटर की तरफ से भी थोड़ा सा इस पर जागरूक होने का प्रयास करेंगे. दैट इज व्हाट माई सबमिशन ओनली. आई थिंक ये दोनों चीजें जो आज की जरूरतें हैं, इन दोनों पर हमने मिलजुल कर प्रयास करने की जरूरत है. और इस तरीके की वेबिनार्स सिर्फ एजुकेशन के लिए ही नहीं, हमें लगता है कि स्कूलों को अपने अभिभावकों के साथ साथ शेयर करने के लिए भी इस तरीके की वेबिनार्स का आयोजन होना चाहिए. थैंक यू. There are many people who wish to share their views. That, my email number and WhatsApp number are with Dr. Udesh sir and with Manish Jaiswal. If there is any question, any student or any educationist is free to ask me. I will definitely try to reply about that as soon as possible. Thank you very much. Thank you everyone for joining us. We wrap this for now. Thank you. Get the circuit. Now we will be
having more webinars on special topics. So thanks for attending. Thank you, Mathur sir, Vedant, Adit, Adit.